Hi everyone, welcome to An Academy, and this is your science educator Smriti Rana ma'am. And today we're going to start with another chapter. Let me give you my little introduction first. Like I said, my name is Smriti. I am your science educator in this channel. I hope you have already subscribed the channel for all the updates. You'll find all the videos here in one platform, and all the videos will be one shot. So yes, like I said, my name is Smriti, and this is my little introduction. I've done my master's in chemistry and my bachelor's in physics and chemistry. I have mentored over thousands of students, and now I am here to clear all your doubts. Okay, so let's move on, and today we're going to do chapter number 9, that is a soil. We have already done from chapter number 1 to chapter number 8. You can find all the videos in my playlist, that is Smriti Rana Ki. If you find any playlist, you will find all the chapters in one shot. So today we're going to do chapter number 9, that is your soil, in one shot. Okay, we will do it by one shot. Okay, so let's move on. Let me tell you, hum kya discuss karne wale hai. We are starting with introduction first, ki what is soil, why it is so important to discuss about it. Then second will be types of soil, what are the varieties that we get in the soil. Okay, then the third one will be the soil profile, what do you find inside it, what are the layers. So we are going to decide also ki soil profile kya hai, kyun bolte hai, everything. Then we are moving with the soil pollution, ki agar soil is so important, then soil pollution kyun ho raha hai, what are the factors. Then we are going to discuss about the soil erosion. Then we are going to discuss about the soil erosion. Okay, so these are some of the broad topics that we are going to discuss, and we are going to go in details also. So don't worry about that. This is a one short session. So yes, aapko sari information mil jayegi is chapter se later. Let's start, and we are going with introduction. So like I said, soil is very important natural resource. We all know without soil hamare koi bhi kaam, jo bhi aapke photosynthesis se leke aapko koi plant grow karna hota, ya all the organisms that are living inside your soil, unka ghar hai wo nahi ho paata. सो सॉइल इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. अगर मैं फंक्शंस की बात करूँ तो सॉइल की इंपॉर्टेंस वहीं पर बढ़ जाती है व्हेन आई एम टेलिंग यू ऑल दीज थिंग्स, राइट. तो सॉइल इज़ वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट नेचुरल रिसोर्सेज, इट इज़ ट्रू, एंड इट इज़ द अपर मोस्ट लेयर ऑफ द अर्थ क्रस्ट. यू फाइंड इट हेयर, ठीक है, आपको यहाँ पर सर्फिस पर दिख रही है वो, एंड इट इज़ अ ब्लैकिश ब्राउन इन कलर. इट इज़ अ ब्लैकिश ब्राउन इन कलर, right. So major functions of the soil, let's discuss this. It supports the plant growth. Yes, if you are growing a plant, whether it's growth, development, height, anything of a plant depends on the type of soil. Like I said, बहुत variety होंगी soil की भी जो अभी हम discuss करेंगे. There will be some acidic soils, some alkaline soils, बहुत variety आपको मिलेगी, राइट. जब हम एक प्लांट की बात करते हैं, एक प्लांट को ग्रो करने की बात करते हैं, वी ऑल्सो टॉक अबाउट द टाइप ऑफ सॉइल इन विच द प्लांट विल ग्रो, राइट. प्लांट अगर किसी सॉइल के अंदर ग्रो कर रहा है तो उसका टाइप बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है. सो यस, प्लांट को हमें ग्रो करना है, बट एक प्लांट भी एक पर्टिकुलर टाइप के सॉइल में ही ग्रो करेगा. काफ़ियों की प्रेफरेंसेज होती है, लाइक इफ आई से कि सॉइल के अंदर इट्स बेसिक सॉइल, ठीक है. सो एक पर्टिकुलर प्लांट अगर बेसिक सॉइल के अंदर ही ग्रो करता है तो उसी के अंदर ही ग्रो करेगा. अगर मैं बोल रही हूँ दिस सॉइल इज एसिडिक, तो ये यहीं यहाँ पर आपके जितने भी प्लांट्स होंगे जो सिर्फ एसिडिक कंडीशंस में ग्रो कर सकते हैं वही ग्रो करेंगे आपके एसिडिक सॉइल के अंदर, ठीक है. एंड इफ आई टॉक अबाउट बेसिक और एसिडिक छोड़ के न्यूट्रल सॉइल, जिसका ना तो पीएच लेवल 7 से हाई होता है ना ही कम होता है, तब आई विल से कि जो भी प्लांट्स न्यूट्रल सॉइल में ग्रो कर सकते हैं वो न्यूट्रल सॉइल में जाके ग्रो करेंगे, ठीक है. सो दे आर डिफरेंट वेराइटीज, वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट ईच वेराइटी, डोंट वरी अबाउट दैट. सो येस, इट सपोर्ट द प्लांट ग्रोथ बाय होल्डिंग द रूट्स फर्मली. अगर मैं बेसिक डेफिनेशन में बोलूँ तो रूट्स कौन होल्ड करता है, सॉइल के अंदर आपके रूट्स होते हैं, जो प्लांट के जितना भी पार्ट होते हैं, शूट सिस्टम होता है वो तो ऊपर होता है, जो सिर्फ सॉइल के अंदर होता है दैट इज योर रूट्स. और रूट्स नहीं होते तो जो भी न्यूट्रिएंट्स वाटर हम सॉइल से लेते हैं वो प्लांट तक ऊपर नहीं पहुंचता. तो सॉइल एक बहुत ही मेजर चीज़ है प्लांट की ग्रोथ में, ठीक है, एंड सप्लाइंग वाटर न्यूट्रिएंट्स टू द होल प्लांट. सो इट एक्ट्स एज अ नेचुरल हैबिटेट फॉर मेनी ऑर्गेनिजम्स लाइक एन अर्थ वॉर्म, फंगाय, बैक्टीरिया. इफ आई से ठीक है, प्लांट्स की बहुत बात होगी, लेट्स जस्ट टॉक अबाउट द ऑर्गेनिजम्स दैट लिव इन सॉइल. हम सबको पता है कि टॉक अबाउट द फंगाई, बैक्टीरिया, ये सब ऑलरेडी आपके सॉइल के अंदर होते हैं, ठीक है, दे आर ऑलरेडी लिविंग देयर, राइट. इफ आई टॉक अबाउट अर्थ वॉर्म्स ऑल्सो, बीटल्स ऑल्सो, इतने सारे एग्जाम्पल्स हैं जो आपके सॉइल को, जिन्होंने अपना घर बना रखा है.
सो सॉइल बहुत इंपॉर्टेंट है एक शेल्टर देने में, एक प्लांट की ग्रोथ में भी, ठीक है. इफ आई टॉक अबाउट इट इज ऑल्सो एसेंशियल फॉर अ एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस, यस. सॉइल के बिना जो एग्रीकल्चर की आज हम बात करते हैं, जो इतनी बड़ी चीज़ है हमारे लिए इंडिया में, वो कहाँ से होता. अगर सॉइल ही नहीं होता तो हम क्रॉप्स नहीं ग्रो कर पाते, एंड अगर क्रॉप्स ग्रो नहीं कर पाते तो मुझे नहीं पता कि हम कहाँ से खाते, राइट. सो एग्रीकल्चर जो वर्ड है उसी से आपको पता चल जाता है कि सॉइल कैसे यहाँ से रिलेटेड है, राइट. सो इट इज ऑल्सो एसेंशियल फॉर द एग्रीकल्चर विच प्रोवाइड्स अस विद द फूड क्लोदिंग शेल्टर फॉर ऑल ऑफ अस, ठीक है. एग्रीकल्चर एक तो हमें शेल्टर क्लोदिंग फूड हर जगह आपका एग्रीकल्चर ही है, सबसे स्टार्टिंग पॉइंट इज एग्रीकल्चर ओनली. तो बिना उसके, बिना सॉइल के हम सोच भी नहीं सकते कि कोई चीज़ ग्रो करेगी फिर हम उसको करेंगे. इफ आई टॉक अबाउट योर क्लोदिंग इंडस्ट्री, यू ऑल नो कि इन योर क्लास सिक्स यू स्टडीड अबाउट फाइबर टू फैब्रिक, एंड ऑल्सो इन क्लास सेवन्थ यू हैव योर चैप्टर फाइबर टू फैब्रिक. जब भी हम फाइबर टू फैब्रिक की बात करते हैं वी ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम दी प्लांट की ग्रोथ. कौन सा टाइप का प्लांट, कौन सा आपका पार्ट है प्लांट का जो हम इसको कट करेंगे, राइट. कौन से सॉइल में वो प्लांट उगता है, कौन से टेम्परेचर में वो प्लांट उगता है, हम बहुत सारी चीज़ें डिस्कस कर रहे थे व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट योर टाइप्स ऑफ फाइबर्स. इफ़ यू रिमेंबर इन फाइबर टू फैब्रिक चैप्टर यू हैड योर टाइप्स ऑफ फाइबर्स, जैसे कि कॉटन, यू हैड योर जूट प्लांट, देवर द प्लांट सोर्स, वो प्लांट सोर्स थे. एंड देन यू हैड योर एनिमल सोर्स के फाइबर्स, राइट. सो दे आर डिफरेंट काइंड ऑफ फाइबर्स एंड उनके दो सोर्सेज थे, वन वॉज एनिमल एंड द अदर वन वॉज योर प्लांट. तो इफ यू रिमेंबर प्लांट के टाइम पे यू स्टडीड अबाउट कॉटन एंड यू स्टडीड अबाउट द जूट ऑल्सो, राइट. सो कॉटन और जूट कहाँ से आ रहा था. इफ आई टॉक अबाउट कॉटन तो कॉटन एक क्रॉप फील्ड से आ रहा था, है ना. तो क्रॉप फील्ड से जो आपका कॉटन आ रहा था उसके बारे में हमने सबसे पहले बात करी. देन वी मूव्ड ऑन कि हम कॉटन को कैसे साफ करते हैं, उसके बाद उसे कैसे सुलझाते हैं, उसके बाद हम उसको कैसे निटिंग प्रोसेस से यूज करके स्पिनिंग प्रोसेस से यार्न बना के देन वी मूव्ड ऑन टू निटिंग एंड वीविंग, उससे हमने फैब्रिक बनाया कॉटन का. तो जो कॉटन का फैब्रिक वी आर यूजिंग वो बहुत लास्ट स्टेज था व्हेन वी टॉक्ड अबाउट द फाइबर टू फैब्रिक का प्रोसेस. सबसे पहले हमने कॉटन फील्ड की बात करी थी कि इट इज़ ग्रोन इन वॉर्म टाइप ऑफ क्लाइमेट इन ब्लैकी सॉइल, एंड ऑल्सो वी ऑल्सो टॉक्ड अबाउट द पार्ट कि कौन सा पार्ट है, वेदर इट्स फ्रूट पार्ट या स्टेम पार्ट जो हम प्लांट का लेते हैं इन द केस ऑफ योर कॉटन, राइट. सो हमने क्लोथिंग इंडस्ट्री में बात करी है, वी टॉक्ड अबाउट द फूड, वी टॉक्ड अबाउट शेल्टर. सो सॉइल एक मे बी आप डिस्कस नहीं कर रहे थे अभी तक सॉइल के बारे में, बट एक सॉइल की अगर मैं बात करूँ तो उसके फंक्शन जब हम अभी डिस्कस कर रहे हैं तो हमें दिख रहा है कि वो कितना इम्पॉर्टेंट है. सो इट सप्लाइज द वाटर एंड न्यूट्रिएंट्स टू ऑल द प्लांट्स. सप्लाई वाटर एंड न्यूट्रिएंट्स का फंक्शन भी आपका सॉइल का ही होता है, टू सप्लाई ऑल ओवर द प्लांट. Therefore, we can say that the soil is inseparable part of our lives. अगर मैं इन functions की बात करूँ तो हमें पता चल रहा है कि बिना soil के ना तो मैं plants grow करने की सोच सकती थी, ना ही मैं ये सोच सकती थी कि जो भी आपके fungi, bacteria, ants, earthworm important है earth के लिए उनका घर कहाँ बनता. Then third is your agriculture. जो भी हो, food हो, clothing हो, shelter हो, it is also very important. Right? So ये जो तीनों चीज़ें हैं इससे आपको पता चल रहा है कि सॉइल कितना कितना इम्पॉर्टेंट है हमारी लाइफ के लिए, हमारी अर्थ के लिए, ठीक है. तो लेट्स मूव ऑन, आगे बात करते हैं. सॉइल टीमिंग विद लाइफ, सॉइल टीमिंग विद लाइफ. नाउ सॉइल कंटेन्स एयर, वाटर, काउंटलेस लिविंग ऑर्गेनिजम्स लाइक फंगाई, बैक्टीरिया, इंसेक्ट्स लाइक वी टॉक्ड अबाउट, एंड अर्थवॉर्म्स, रोडेंट, मोल्स, प्लांट रूट्स एंड सम ऑर्गेनिजम्स आर टू स्मॉल दैट दे कैन नॉट बी सीन बाय द नेकेड आई. इफ आई टॉक अबाउट फंगाई एंड बैक्टीरिया, यू कैन नॉट सी देम through your naked eyes. You need some kind of instrument to see them, whether it's microscope or anything. You have to see it through an instrument. You cannot see it through your naked eye. जो हमारी normal eyes देखती है life, daily life हम जो देखते हैं, हम उसके तरीके से fungi and bacteria नहीं देख सकते. कि अगर आप मेरे को बोलो, ma'am, मेरे हाथ में देखो इतने सारे bacteria है, क्या आप देख सकते हो? नहीं, मैं नहीं देख सकती. Bacterias मैं नहीं देख सकती. तो fungi, bacteria आपकी naked eyes, जो बिना आपने कुछ लगाए नेकेड आइज जो है आपकी, उसके थ्रू आप फंगाई या बैक्टीरिया जो माइक्रोस्कोपिक एनिमल्स है आप नहीं देख सकते. तो वो भी उसके अंदर आते हैं. एंड देन एन इम्पॉर्टेंट सॉइल ऑर्गेनिज्म इज एन अर्थवॉर्म. वी ऑल नो कि अगर मैं अर्थवॉर्म की यहाँ बात करूँ, यू कैन सी अर्थवॉर्म्स, राइट. अर्थवॉर्म्स आपको नेकेड आइज से दिख जाते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती हमें.
बट जो अर्थ वर्म्स होते हैं आपके, वो आपको तभी बाहर निकलते हुए दिखते हैं व्हेन इट्स अ रेनी सीजन. जब भी बारिश होती है, वी सी ऑल द अर्थ वर्म्स कमिंग टू द सर्फेस, सॉइल से वो बाहर आ जाते हैं. एंड व्हाई दिस हैपेंस, बिकॉज सॉइल में आपका पानी भर जाता है एयर के जगह, एंड दे नीड ऑक्सीजन, राइट? अगर उनको रेस्पायर करना है तो उन्हें बाहर सर्फेस पे आना पड़ेगा. सिंस हवा की कमी हो चुकी है सॉइल के अंदर, सारा पानी भर चुका है रेनी सीजन के टाइम पे, सो दे हैव टू कम टू द सर्फेस, एंड तभी आपको सारे अर्थ वर्म्स दिखते हैं. सो सॉइल कंटेन्स सो मेनी थिंग्स, योर एयर, वाटर, काउंटलेस लिविंग ऑर्गेनिजम्स, एवरीथिंग आपको सॉइल के अंदर मिलेगा, ठीक है? लाइक आई सेड, अर्थ वर्म्स इट इज विजिबल ओनली इन द रेनी सीजन. इट इंक्रीजेज द फर्टिलिटी ऑफ द सॉइल, एंड एनालिसिस ऑफ द डिफरेंट सॉइल सैंपल समराइज इन द टेबल गिवन इन द नेक्स्ट स्लाइड. लेट मी शो यू. सो येस, इन दिस टेबल आप क्या ऑब्जर्व कर पा रहे हो? सबसे पहले लिखा है सॉइल का सोर्स. सॉइल का सोर्स कौन सा है, किस टाइप की सॉइल की हम बात कर रहे हैं? सेकेंड इज योर टाइप्स ऑफ प्लांट जो उस सॉइल में उग सकते हैं, या अगर मैं उन सॉइल की बात कर रही हूँ तो किस टाइप के प्लांट्स की बात कर रही हूँ, कैटेगरी कौन सी, किस टाइप के रूट्स हैं उनके. देन आई टॉक अबाउट एनिमल्स, कि किस टाइप के एनिमल्स उस टाइप के सॉइल में हमें मिल सकते हैं. एंड एनी अदर ऑब्जर्वेशन में आ सकता है कि क्या क्या मटीरियल्स मिक्सड हैं उस सॉइल में, क्या कॉम्पोजिशन है उस सॉइल की. तो ये जो चार आपको कॉलम्स यहाँ पर दिख रहे हैं, वो आपको ये बता रहे हैं कि किस टाइप के सॉइल में क्या ऐसा डिफरेंस क्या होता है अलग अलग सॉइल्स के बीच में, कि हम उन्हें टाइप्स बोल के आप बोल रहे हैं, टाइप्स ऑफ सॉइल. तो कोई तो डिफरेंस होगा उनके बीच में, राइट? If I talk about your garden soil, तो गार्डन सॉइल आपने देखा होगा, इट इज़ वेरी मॉइस्ट, बहुत मॉइस्चर होता है उसमें, काफ़ी काफ़ी मॉइस्चर फील होता है. वैन यू टच द गार्डन सॉइल, आपको लगता है कि बस इसके अंदर काफ़ी लाइक अ मॉइस्ट ब्राउनी केक, काफ़ी मॉइस्ट होता है, राइट? सो यस, गार्डन सॉइल की अगर मैं बात करूँ तो काफ़ी मॉइस्ट होता है. और गार्डन की बात करी है तो आपको ग्रास तो दिखती दिखती है. लाइक आई हैव माई गार्डन, मेरे पूरी अभी ग्रास है प्रॉपर रेनी सीजन में, एंड उनके रूट्स भी आप सबको पता है, ग्रासेस हैव व्हाट काइंड ऑफ रूट्स, यू ऑल नो दैट, फाइब्रस रूट्स, है ना? तो ग्रासेस की अगर मैं बात करूँ, दे कम अंडर योर गार्डन का सॉइल, जो आराम से उग जाते हैं. देन व्हाट टाइप ऑफ एनिमल्स आर लिविंग इन योर गार्डन? एंट्स, अर्थ वर्म्स दैट कम ओनली इन द रेनी सीजन. देन योर टर्माइट्स, टर्माइट्स का मीनिंग होता है आपके व्हाट डू यू कॉल, छोटे छोटे जिनको हम कहते हैं जूं टाइप की, एंड बीटल्स ऑल्सो आर फाउंड इन योर गार्डन सॉइल. सो दीज आर सम ऑफ द एग्जाम्पल्स ऑफ एनिमल्स दैट यू सी इन योर गार्डन. एंड एनी अदर ऑब्जर्वेशन? येस, कॉन्क्रीट भी मिला हो सकता है साथ साथ. सो गार्डन सॉइल में आपको इस टाइप की वेराइटी प्लांट्स की और इस टाइप के एनिमल्स की वेराइटी दिखेगी, ठीक है? लेट्स मूव ऑन टू द सेकेंड टाइप ऑफ सॉइल सोर्स, दैट इज अ सॉइल फ्रॉम द रोड साइड. वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट द टाइप ऑफ सॉइल, वी आर टॉकिंग अबाउट द सोर्सेज, कहाँ पर अभी मिले हैं हमें. जैसे हमें गार्डन में मिल रहा है तो वी आर टॉकिंग अबाउट द गार्डन सॉइल. हमें नहीं पता कौन से टाइप का सॉइल है, हमें बस पता है कि गार्डन में मिल सकता है. बट से कि रोड साइड में जो सॉइल है, तो मैं कहूँगी मैंने अभी टाइप नहीं बताया आपको, अभी टाइप की हम बात करेंगे कि किस टाइप का सॉइल है. बस मैं ये कह रही हूँ कि द सोर्स इज फ्रॉम द रोड साइड, ठीक है? देन वी मूव ऑन टू द कंस्ट्रक्शन वाला, एग्रीकल्चर वाला सॉइल, देन यू हैव योर रिवर साइड वाला सॉइल. सो दे आर सोर्सेज, अलग अलग सोर्सेज में एक ही टाइप का सॉइल आपको देखने को मिलता है. मैं ये नहीं कहूँगी कि आपको रिवर साइड में कंस्ट्रक्शन वाला सॉइल दिख जाएगा. जब आप रिवर साइड की आप बात करोगे तो मैं ये कभी नहीं कहूँगी कि जो कंस्ट्रक्शन में सॉइल मुझे दिखता है वो मुझे आपको गार्डन में या रिवर साइड में दिख रहा है, ऐसा नहीं होगा. तो इसलिए हम सबसे पहले सोर्सेज की बात करें, देन विल मूव ऑन टू द टाइप्स ऑफ सॉइल्स, ठीक है? सो लेट्स सी कि गार्डन की हमने बात कर ली, सेकेंड इज द सॉइल फ्रॉम द रोड साइड. रोड साइड में आपको कौन सा वाला सॉइल दिखता है? रोड साइड में जो होता है उसमें काफ़ी ड्राई रूट्स होती हैं, एंड आप देखोगे ना रोड साइड में इतना मॉइस्चर आपको दिखेगा नहीं कम्पेयर टू अ गार्डन सॉइल. अगर मैं गार्डन सॉइल की बात करूँ, काफ़ी मॉइस्ट होता है, लाइक आई सेड केक की तरह मॉइस्ट होता है. एंड इफ आई टॉक अबाउट द सॉइल फ्रॉम द रोड साइड, जो रोड के किनारों में आपको सॉइल दिखता है, वो जो सॉइल होगा उसमें मॉइस्चर का कॉन्टेंट थोड़ा सा कम होगा. इट विल बी मच ड्राइयर देन योर गार्डन सॉइल. देन एंड्स एंड टर्माइट्स की बात करूँ तो आपको वहाँ भी दिख जाएंगे. एंड इफ आई से एनी अदर ऑब्जर्वेशन, येस, कॉन्क्रीट, प्लास्टिक बैग, ग्लास पार्टिकल्स, ऐसा क्यों लिखा है यहाँ पर? बिकॉज कॉन्क्रीट, प्लास्टिक बैग का जो ग्लास पार्टिकल्स है, समथिंग जो ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से फैल जाता है. What do you call as your pollution, land pollution, right? So, अगर हम ऐसे कूड़ा मचाते हैं, garbage and garbage out chapter में हमने ये चीज़ पढ़ी थी,
तो ये भी आपके रोड साइड में आपको दिखेगा। और अगर रोड साइड में कोई सॉइल है तो वो चीजें मिक्स जाके हो सकती हैं उस सॉइल के अंदर, राइट। सो कंक्रीट, प्लास्टिक बैग्स, ग्लास पार्टिकल्स और पता नहीं कितनी सारी चीजें मिक्स हो सकती है उस सॉइल में जो आपको रोड साइड में दिखता है। सो द सोर्स इज फ्रॉम द रोड साइड और वो सॉइल में काफी चीजें मिक्सड हो सकती हैं। इट इज मच ड्राई एंड योर एंट्स एंड टर्माइट्स आपको वहां पर भी दिखते हैं। लेट्स टॉक अबाउट सॉइल फ्रॉम द एरिया वेयर कंस्ट्रक्शन इज गोइंग ऑन। अगर आपने देखा होगा कभी भी आपको कोई भी कंस्ट्रक्शन दिखी होगी, वेदर अपने घरों में, अपनी बिल्डिंग्स में आपने कंस्ट्रक्शन देखी होंगी या आपने कोई कंस्ट्रक्शन साइट देखी होगी कभी, यू मस्ट हैव सीन दिस। जो सॉइल होता है वहां पर कोई प्लांट्स आपको उगते हुए नहीं दिखेंगे। कंस्ट्रक्शन में जो सॉइल होगा उसमें बहुत कुछ मिला हुआ होगा ऑलरेडी। कंस्ट्रक्शन की वजह से ही उस सॉइल के अंदर बहुत सारे केमिकल्स और बहुत सारी चीजें मिली हुई हो सकती है ऑलरेडी। सिंस इट इज अ कंस्ट्रक्शन साइट, तो जो भी केमिकल्स वो यूज कर रहे होंगे वो भी जाके उस सॉइल में मिल सकते हैं, राइट। सो नो प्लांट्स आपको कोई प्लांट्स वहाँ उगते हुए नहीं दिखेंगे इस कंडीशन में। एंड वहाँ पर आपको बहुत सारी एंट्स दिख सकती हैं, मे बी और कोई ऑर्गेनिजम्स अंदर नहीं रह सकते उसके इतने। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट माइक्रोस्कोपिक एनिमल्स, आई एम टॉकिंग अबाउट जो नेकेड आई से दिख जाए आपको। सो एंट्स आपको मे बी दिख जाएंगी जो कंस्ट्रक्शन साइट में होगा। एंड ग्रेवल्स, प्लास्टिक आर्टिकल्स, पॉलिथीन बैग्स एंड सैंड विल बी विजिबल। सिंस इट इज अ कंस्ट्रक्शन साइट, उसमें भी जैसे रोड साइड में आपको चीजें दिख रही थी, आपको कंस्ट्रक्शन साइट में भी चीजें दिखेंगी, ठीक है। देन विल से सॉइल फ्रॉम द एग्रीकल्चर लैंड। नाउ द सॉइल फ्रॉम द एग्रीकल्चर लैंड में बहुत स्पेसिफिक चीजें मिली हुई होती हैं। यू ऑल नो एग्रीकल्चर लैंड है, सो वी आर यूजिंग द सॉइल फॉर सम पर्पस, राइट, टू ग्रो समथिंग। सो इट नीड्स टू फॉलो अ क्राइटेरिया। एंड आप देखोगे ग्रास रूट्स, प्लांट रूट्स आपको दिख जाएंगे, इट्स ओके। अर्थ वॉर्म्स, मिलीपाइड्स, सेंटीपेड्स या फंगाई बैक्टीरिया, ये सब आपको सारे एनिमल्स दिख जाएंगे, माइक्रोस्कोपिक से लेके जो आप नेकेड आई से देख सकते हो, सारे टाइप के एनिमल्स आपको दिख जाएंगे। इसमें भी बहुत सारा मेन्योर, इसमें काउ डंग डाला जाएगा, इसमें इसको इस खाद को अच्छा करने के लिए आपका अच्छा मॉइस्ट मेन्योर डाला जाता है एग्रीकल्चर लैंड में। सो इस सॉइल में पर्टिकुलरली आपको ऐसी चीजें मिली हुई दिखेंगी जो उसका मॉइस्चर लेवल और उसका उसकी क्वालिटी बढ़ाता है। सो सॉइल फ्रॉम एग्रीकल्चर लैंड विल बी प्रिटी डिफरेंट फ्रॉम द सॉइल यू फाउंड इन रोड साइड और कंस्ट्रक्शन साइड, राइट। सो सॉइल फ्रॉम द रिवर साइड में आपको कौन सा टाइप का सॉइल दिखता है। अब सिंस इट इज रिवर साइड, तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि वो पानी के आसपास है। इट इज़ मॉइस्ट होता है वो। उसमें भी आपको कॉन्क्रीट, प्लास्टिक की पॉलिथीन बैग्स, मे बी ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से दिख जाए। मिलीपेड्स, सेंटीपेड्स और लाइकन्स, येस, ये वर्ड कहीं सुना हुआ है, राइट। लाइकन्स आपने पहले भी देखा है इन योर एसिड बेसिस इन सॉल्ट चैप्टर, दैट इज अ लिटमस पेपर। लिटमस पेपर का जो सोर्स होता है दैट कम्स फ्रॉम योर लाइकन्स, एंड लाइकन इज नथिंग बट kind of a bacteria or a fungi you can say growing in on the bark of the tree, right। so lichens ek source hai litmus paper ka aur ye bahut important hai hum sab ke liye acid bases aur chemistry world mein you can say। to ye bhi animals aapko river side wale soil ke aas pass growing trees mein dikh sakte hain। soil from river side has a bit humus hoga, isme kafi moisture hai। when you talk about humus to matlab moisture usme bhara hua hai। एंड ऑल्सो इसमें भी आपको बहुत सारे तरीके के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स दिख जाते हैं। से आप देख सकते हो ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। एग्रीकल्चर जो मॉइस्ट वाले हैं उनमें बहुत सारी वैरायटी दिख रही है आपको एनिमल्स की। जब हम बात करते हैं कंस्ट्रक्शन साइट की तो आपको इतनी वैरायटी नहीं दिख रही है एनिमल्स की, है ना। एंड गार्डन सॉइल में तो एंट्स, अर्थवर्म, टर्माइट्स एंड बीटल्स आपको देखने को मिलेंगे। ओके, लेट्स मूव ऑन और आगे बढ़ते हैं। गार्डन सॉइल की अगर मैं बात करूँ, जैसे हम बात कर ही रहते हैं, ये मैंने आपको थोड़ा डिटेल में बता रखा है कि गार्डन सॉइल किस तरीके का है, क्या कॉम्पोजिशन है। तो गार्डन सॉइल आप देखोगे कितना मॉइस्ट लग रहा है, लाइक आई सेड, लाइक अ केक। आई डोंट वॉन्ट टू ईट इट बट आई एम सेइंग कि एक केक की तरह दिख रहा है, एंड लाइक अ मॉइस्ट, बिल्कुल जैसे आप केक को छूते हो तो आपको काफ़ी मॉइस्ट लगता है ना पोर्स के साथ, ऐसे ही आपका गार्डन सॉइल भी होता है। दिस इज अ टॉप सॉइल लेयर। जब हम बात करेंगे सॉइल प्रोफाइल की, यू विल फाइंड कि एक टॉप सॉइल लेयर होती है, सबसे ऊपर की जो लेयर है वो आपको गार्डन सॉइल में दिखेगी। एनरिच्ड विद कंपोस्ट, रिमेंबर इन क्लास 6 यू डिस्कस्ड अबाउट गार्बेज इन एंड गार्बेज आउट, व्हाट इज कंपोस्टिंग, व्हाट इज वर्मी कंपोस्टिंग, राइट। सो वर्मी कंपोस्टिंग वॉज समथिंग वेन वी वर यूजिंग रेड वर्म्स, एंड कंपोस्टिंग वॉज नथिंग बट जब आप किचन वेस्ट या कोई ऑर्गेनिक वेस्ट को कंपोस्ट कर रहे थे थ्रू द
थ्रू द हेल्प ऑफ अर्थवर्म्स, राइट, उन्हें हम डीकम्पोज कर रहे थे और वो डीकम्पोज होके बहुत अच्छा क्वालिटी का मेन्योर बना रहे थे. सो इससे हो क्या रहा था कि बायोडिग्रेडेबल वेस्ट जो हमारे पास था, किचन वेस्ट और जो चीज़ें डीकम्पोज हो जाती है, उनको हम वहीं पर कम्पोज कर रहे थे, उनको हम डीकम्पोज कर रहे थे उस किचन वेस्ट को, ताकि उसका एक बहुत अच्छा मेन्योर बन सके, खाद बन सके. जब वो किचन वेस्ट का खाद बन जाता था आफ्टर डूइंग द कंपोस्टिंग प्रोसेस, तब हम उसे किसी भी प्लांट के लिए यूज कर सकते हैं, सिंस इट इज सिमिलर टू योर गार्डन सॉइल. आपका नॉर्मली जो गार्डन में आपके श्रब्स एंड हर्ब्स उग जाते हैं, वो आराम से उग सकते हैं. सो इट्स वेरी न्यूट्रिशियस फॉर द प्लांट्स, बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं इसके अंदर. इट हैज़ अ हेवियर टेक्सचर एंड होल्ड्स वाटर लॉन्गर, आराम से पानी होल्ड कर देता है. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि पानी अगर जितना लंबा होल्ड करते हैं, इट इज़ वेरी गुड फॉर द प्लांट ऑल्सो. ठीक है, देन पॉटिंग मिक्सिंग्स, यूज इट वेन यू आर प्लांटिंग और मेंटेनिंग फ्लावर बेड्स. गार्डन सॉइल इज द चीपेस्ट वे टू एनरिच द सॉइल इन गार्डन्स एंड फ्लावर बेड्स. सी, गार्डन इज अ एरिया जहाँ आप बहुत अच्छे प्लांट्स लगाते हो, एंड इन अ रो यू अप्लाई ऑल दी यू ग्रो ऑल दी प्लांट्स, एंड छोटे छोटे प्लांट्स होते हैं, हर्ब्स होते हैं, श्रब्स हो सकते हैं, या कोई क्रॉप हो सकता है जो आप अपने घर में उगाने की कोशिश कर रहे हो. एंड इट कैन बी एनीथिंग, ट्री से लेके, मैंगो ट्री से लेके, कुछ भी, किसी की भी सीड्स आप डालते हो. हम हमेशा श्योर रखते हैं कि जो भी हम सॉइल यूज़ कर रहे हैं, इट शुड बी मॉइस्ट, वो पानी होल्ड कर सके एटलीस्ट, और न्यूट्रिएंट्स सभी आपके प्लांट्स के अंदर जा सकेंगे. सो गार्डन सॉइल इज़ चीपेस्ट वे, सबसे सस्ती चीज़ जो आप कह सकते हो, यू कैन से द ईजिएस्ट एंड द चीपेस्ट वे इज़ यूजिंग गार्डन सॉइल. Let's move on and soil from the roadside. Soil from the roadside, you will see roadside soils often contain up to 30% technogenic materials and stones. अगर मैं बात करूँ roadside soils की, so ये इनमें मैंने बोला था आपको moisture इतना नहीं होता. So they contain 30% of the technogenic materials and the stones. They contain at least 30% of the technogenic materials and stones. क्योंकि रोड साइड है तो बहुत सारे स्टोन्स एंड जो भी रोड के जितने भी स्टोन्स होंगे वो भी मिक्स हो जाते हैं सॉइल में. सो मटीरियल बहुत सारे हैं, स्टोन्स बहुत सारे हैं इसके अंदर, एंड द प्रेजेंस ऑफ दीज मटीरियल्स अमॉन्ग अदर फैक्टर्स लाइक एल्कलाइन डिपोजिशन फ्रॉम द रोड सर्फेस कॉज एन इंक्रीज ऑफ द सॉइल पी एच इवन हायर देन द 7. Let me just tell you about the pH scale. अगर आगे discuss करना है, I have to tell you the pH scale first. ठीक है, this is your pH scale, right? This is your pH scale. You have numbers from 1 to 14 and in the middle you have 7. 2, 3, 4, 5, 6 and then you have 8, 9, 10, 11, 12, and 13. So if you see this area, this is representing your basic region, and this area is representing your acidic region, right? Okay, so when I talk about 7, to maine 7 ko touch nahi kiya. 7 is for your neutral. Example, water. If I say some solution, some any unknown solution is whether acidic or basic, whether it's strong acid or base acid, मैं एक pH meter use करूँगी to identify that. So pH meter क्या होगा आपका? pH meter आपको ये scale में आपको value बताएगा. Like your watch, आपकी watch क्या करती है? आपको 1 से 12 तक जितना भी आपका time हो रहा होगा, 1, 2, 3, 4 उस हिसाब से आपको बताती, right? जो भी scale होगा उसका. तो पीएच मीटर का भी एक स्केल होता है जो कि 1 से शुरू होता है एंड इट एंड्स इन 14. ठीक है, सो यू हैव 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. नाउ आपको कैसे आइडेंटिफाई करना है कि अगर आपका 7 आता है, अगर आपका 7 आता है, मैं 7 की बात कर रही हूँ सिर्फ, 7 इज फॉर न्यूट्रल, ना ही वो एसिडिक है ना ही वो बेसिक है. तो न्यूट्रल मीन्स कि आपको ना ही खट्टा टेस्ट आएगा ना ही कड़वा टेस्ट आएगा. ठीक है, सो दिस मीन्स कि वो बिल्कुल बिल्कुल पूरा थ्रू आउट द कॉम्पोजिशन इज न्यूट्रल. ठीक है, सो अगर मैं पानी की बात करती हूँ, आपको कोई टेस्ट नहीं आता, अगर उस पानी में कुछ मिला रखा है, एनी मिनरल्स या न्यूट्रिएंट्स, तो आपको मे बी टेस्ट आए क्योंकि उसका पीएच अब हिल चुका है. सो 7 इज फॉर न्यूट्रल, 7 इज फॉर न्यूट्रल. एंड उसके आगे पीछे लेट मी टेल यू, अगर 7 के अलावा कोई वैल्यू आती है तो इट हैज़ टू बी ईदर योर एसिडिक और बेसिक.
ठीक है. सो व्हेन द वैल्यू कम्स बिटवीन 1 to 6, जब भी आपकी वैल्यू 1 से 6 में होगी, देन द सॉल्यूशन इज एसिडिक इन नेचर. When the value is between 8 to 14, that means it is basic in nature. तो जब भी मैं value 7 बोल रही हूँ, that means it is neutral. Like water, it is neutral. It's not basic, it's not acidic, it's neutral. ठीक है. So when I am saying कि alkaline हो गया, तो that means 7 से ऊपर चला गया. Alkaline is, we all know 7 से ऊपर it is basic. So alkaline का मतलब होता है it is basic. Alkaline का दूसरा synonym है your basic. सो जब हम रूट साइड सॉइल की बात करें, इट इज़ नॉट एंटायरली न्यूट्रल, इट इज़ बेसिक. व्हेन वी चेक्ड विद अ पीएच मीटर, तो उस सॉइल में हल्का सा 7 से ऊपर वैल्यू आ गई, तो वो न्यूट्रल नहीं रहा, वो कम्प्लीटली न्यूट्रल नहीं रहा. अगर 7.5 भी आ गया, तो मैं ये नहीं कहूँगी कि बहुत स्ट्रॉन्ग बेस है, क्योंकि जस्ट वैल्यू इधर से उधर हिली है, बट 7.5 इज़ इंडिकेटिंग कि पूरा एंटायरली न्यूट्रल नहीं है, इसकी वैल्यू हल्का सा बेसिक की तरफ चली गई है. सो ये जो सॉइल आपको रोड साइड में दिखता है, इसका पीएच थोड़ा सा अल्कलाइन होता है, थोड़ा सा बेसिक होता है, एंड इट हैज़ अ टेक्सचर ऑफ वेरी स्टोनी टाइप का, जिसमें ग्रेवल्स और सैंडी लोम टाइप ऑफ सॉइल अभी हम बात करेंगे. एशी एंड लोमी और काफ़ी ज़्यादा स्टोन्स दिखेंगे आपको व्हेन यू विल टच द सॉइल फ्रॉम द रोड साइड. आपको काफ़ी स्टोन्स फील होते हुए दिखेंगे अपने हाथों में, छोटे छोटे बहुत, राइट. सो क्ले कॉन्टेंट अगर मैं बात करूँ, इट्स नॉट मोर देन 18%. रॉक फ्रेगमेंट्स इज फ्रॉम 35 to 60%. तो रॉक का जो पार्ट है रोड साइड में वो काफ़ी ज़्यादा है, इट इज़ अप टू 60% पूरा कॉम्पोजिशन का. एंड ऑर्गेनिक मैटर भी है बट बहुत कम. व्हेन यू कंपेयर दिस विद द गार्डन सॉइल, गार्डन सॉइल में काफ़ी ज़्यादा ऑर्गेनिक मैटर था, एंड रोड साइड में रॉक कॉन्टेंट ज़्यादा है. Right, so let's move on and let's discuss about the differences between the roadside and the garden soil. Like I said, ये कौन सबसे ज़्यादा water hold कर सकता है, कौन सबसे ज़्यादा water hold नहीं कर सकता. So let's see, if I talk about your roadside and garden soil, जब मैं बात कर रही हूँ, तो I have to check this with some kind of experiment. I have shown you a funnel before also. So funnel में क्या होता है कि if I take a measuring cylinder like this, ठीक है, I have kept it here and I have kept one funnel on the top, right. So funnel का काम क्या होता है, to filter something. जब भी हमें filtration करनी होती है, we always use a funnel, right. And if we want to pour something like oil, और तब भी हम funnel use कर सकते हैं. But in your science world, we use it for the filtration. And होता क्या है कि funnel के अंदर we use a filter paper. अब filter paper का काम क्या होता है, to filter something out. दो चीज़ों को फिल्टर करना, ठीक है. आप एक ऊपर आ जाएगा, एक आपका नीचे आ जाएगा, तभी वो चीज़ें अलग हो पाएंगी. तो दिस यू हैव स्टडीड इन योर सेपरेशन ऑफ सब्सटेंसेस इन क्लास 6 ऑलरेडी. सो लेट जस्ट से कि एक जगह मेरे पास रोड साइड का सॉइल है एंड इन द सेकेंड आई हैव गार्डन सॉइल. सो मैं क्या करूँगी, फनल में दोनों सॉइल्स को फिल कर दूँगी. आई डोंट हैव टू यूज़ एनी फिल्टर पेपर, मैं फिल्टर नहीं करना चाह रही. मैं सॉइल को ही देख रही हूँ कितना फिल्टर कर पा रहा है, कितना होल्ड कर पा रहा है. मैं सॉइल को ही चेक कर रही हूँ अभी. तो मैं क्या करूँगी कि दोनों फनल्स में मैं सॉइल की कुछ क्वांटिटी फिल कर दूँगी, ठीक है. तो पहले फनल में मैंने रोड साइड फिल कर दिया एंड सेकंड वाले में मैंने गार्डन सॉइल फिल कर दिया. अब मैंने चेक करना है कि कौन सबसे ज़्यादा पानी होल्ड करके रख सकता है. अगर वो होल्ड करेगा तो पानी नीचे नहीं आएगा. दैट मीन्स कि उस सॉइल ने काफ़ी पानी ऑलरेडी अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लिया है, नीचे पानी बहुत कम आया. अब अगर मैं रोड साइड की बात करूँ, तो रोड साइड में अगर पानी नीचे आ रहा है, मैक्सिमम पानी अगर नीचे आ रहा है, दैट मीन्स वो होल्ड नहीं कर पा रहा है. तो गार्डन सॉइल इज अ रिच सोर्स ऑफ ह्यूमस. ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ क्ले डीकम्पोजिशन ऑफ द वेजिटेबल लिटर, इट होल्ड्स द वाटर, वेयर द रोड साइड कंसिस्ट ऑफ सैंड स्लिट विच डज नॉट होल्ड द वाटर. ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि जो आपका गार्डन वाला है वो मॉइस्चर बहुत ईजिली एब्जॉर्ब कर लेता है, बट इफ़ आई टॉक अबाउट द सॉइल नियर योर रोड साइड, वो इतनी आसानी से पानी नहीं होल्ड करता है. ठीक है, सो लेट्स जस्ट डिस्कस एंड लेट्स मूव ऑन टू द सॉइल फ्रॉम एग्रीकल्चरल लैंड. जब हमने बात की थी एग्रीकल्चरल लैंड की, तो हमने ये देखा था इसमें सब कुछ है, इसमें ह्यूमस है, इसमें मॉइस्चर है, सब कुछ है, और इसमें काउ डंग भी ऐड करा जाता है इसका ह्यूमस क्वालिटी बढ़ाने के लिए. ज़्यादा माइक्रो ऑर्गेनिज्म दिखेंगे आपको, ज़्यादा चीज़ें मिली हुई हैं उसकी, जो उसकी बॉडी कॉल जो क्वालिटी है, जो मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी होगी वो ज़्यादा अच्छी होगी, राइट.
तो क्योंकि हमें वो चाहिए फॉर क्रॉप्स, वी वुड ऐड, जैसे हम आप सबको पता है कि केमिकल्स भी ऐड कर जाते हैं फर्टिलाइजर्स एंड पेस्टिसाइड्स क्रॉप्स को बचाने के लिए, जो कि काफ़ी पोल्यूशन मचाते हैं, वाटर पोल्यूशन, बट इट इज़ एडेड इन योर क्रॉप्स, वो सब आपका सॉइल को झेलना पड़ता है. एंड ऑल्सो जो एग्रीकल्चर में सॉइल होता है वहाँ से प्लांट्स ऑलरेडी बहुत सारा नाइट्रोजन निकाल चुके होते हैं, तो यस आपके वहाँ पर बहुत सारा नाइट्रोजन की या न्यूट्रिएंट्स की कमी भी हो सकती है. बट इफ आई टॉक अबाउट ओनली द टाइप ऑफ सॉइल कि उसके अंदर है क्या, इट इज़ अ लोम टाइप ऑफ सॉइल. दिस टाइप ऑफ सॉइल helps grow the best possible crops because it provides the necessary elements. And loamy sand जो है आपका, जिसके अभी हम बात करेंगे आगे, don't worry, it contains mostly the sand plus the clay and slate. Since it is rich in clay, तो moisture holding capacity बहुत अच्छी है. It is good for the root vegetables and carrots, beets, leafy vegetables and tomatoes. आप कुछ भी grow करना चाहो, आप इस लोम कैटेगरी का सॉइल यूज कर लो, वहां पर आराम से आपकी क्रॉप्स ग्रो कर जाएंगे. सिंस इट हैज एवरीथिंग, ह्यूमस से लेके मॉइस्चर से लेके क्ले स्लेट हर टाइप की वैरायटी है उसके अंदर मिक्स हो रखा है. सो वेरी इनरिच्ड विथ सो मेनी थिंग्स एंड होल्डिंग कैपेसिटी बहुत अच्छी है. सो इसको हम तभी यूज करते हैं एग्रीकल्चर लैंड में. ठीक है, आगे बढ़ते हैं. सॉइल फ्रॉम द एरिया वेयर कंस्ट्रक्शन इज गोइंग ऑन, जैसे कि मैंने बात करा, यहाँ पर आपको बहुत सारे रॉक्स, रॉक का कंटेंट तो बहुत हाई होगा. एंड इफ आई से कि यहाँ पर क्या कोई एनिमल आपको दिखेगा, मे बी एंट्स, क्या कोई प्लांट्स होंगे, बिल्कुल नहीं. यहाँ पर आपको दिख रहा है कि कंस्ट्रक्शन सॉइल आपको आसपास दिख रहा है, आपको क्रेन दिख रही है, आपको कहीं पर भी प्लांट दिख रहा है इस पिक्चर में, नहीं. और आपने खुद भी ऑब्जर्व किया होगा, जहाँ पर भी कंस्ट्रक्शन हो रही होती है आप कभी भी किसी प्लांट को वहाँ पर ऑब्जर्व नहीं करोगे कि अलग से ग्रो हो रहा है, कि इसको तो कुछ चाहिए नहीं है, जो सॉइल में है वो अपने आप ही ग्रो करे जा रहा है, ऐसा नहीं होगा. सो लेट्स मूव ऑन एंड बात करते हैं सॉइल फ्रॉम द रिवर साइड, जो आपका लास्ट सोर्स था. वी आर टॉकिंग अबाउट द ओनली सोर्स, वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट द टाइप ऑफ सॉइल. ठीक है, सो सॉइल फ्रॉम द रिवर साइड इज एलोवेलियल, इसकी भी बात हम करेंगे. इट इज कैटेगरी आपकी एलोवेलियल सॉइल है. लेट्स सी कि एलोवेलियल सॉइल अगर है तो किस टाइप का है. रिवर साइड में आपको मिलता है. एंड द थिंग इज, इसमें भी मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी काफ़ी है, ये काफ़ी ज़्यादा नीचे भी आराम से गिर जाता है. सो सॉरी. ठीक है, सो इसमें आपको काफ़ी सारी चीज़ें दिखेंगी. एंड बिकॉज ऑफ दिस टाइप ऑफ सॉइल टेंस टू बी स्लेटी लोम, इट इज़ वन ऑफ द रिचेस्ट सॉइल एंड इट इज़ सूटेबल फॉर मेनी डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्लांट ग्रोथ एज वेल. बहुत सारे प्लांट्स आपको दिखेंगे, बहुत सारे एनिमल्स आपको दिखेंगे, तो बहुत मॉइस्चर है. गार्डन सॉइल की तरह इसमें भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी है, काफ़ी ज़्यादा मेन्योर कंपोस्ट और बहुत सारी होल्डिंग कैपेसिटी है मॉइस्चर और न्यूट्रिएंट्स की, तो आराम से आपको काफ़ी एनिमल्स एंड काफ़ी प्लांट्स ग्रो होते हुए दिख जाएंगे सॉइल फ्रॉम द रिवर साइड. ठीक है, आगे बढ़ते हैं. नाउ लेट्स जस्ट टॉक अबाउट द टाइप्स ऑफ सॉइल्स. अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ सॉइल्स की. ओके, देयर आर सिक्स मेन सॉइल टाइप्स. फर्स्ट वन इज योर क्ले, सेकंड वन इज योर सैंडी, थर्ड वन इज योर स्लेटी, फोर्थ वन इज योर पीटी एंड फिर चॉकी एंड देन लोमी. वेल, यू जस्ट हैव टू नो अबाउट द क्ले, सैंडी, चॉकी एंड लोमी. दीज आर द मेन कैटेगरीज, बट वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट सिक्स मेन कैटेगरीज ऑफ सॉइल. बट आपको फोकस ज्यादा क्ले, सैंडी, चौकी एंड लोमी में करना है. ओके, सो लेट्स जस्ट स्टार्ट विद द क्ले. एंड अगर मैं क्ले की जब मैं बात कर रही थी, क्ले काफी जगह था, आप देख रहे थे क्ले स्लेट लोमी मिक्स हो रहा था. सॉइल के जो सोर्सेज थे अलग अलग, गार्डन, रोड साइड, कंस्ट्रक्शन, रिवर साइड, उसमें एक ही तरीके का सॉइल नहीं दिख रहा था आपको. एग्रीकल्चर में इट वॉज मोस्टली लोम सॉइल, बट जब मैं बात करी थी क्ले स्लिट की, अभी आपने बात करी रिवर साइड की, तो रिवर साइड में आप देख रहे थे कि रिवर साइड में आपको क्ले की कैटेगरी भी दिख रही थी, एलोवेलियल की भी दिख रही थी, सबका मिक्स था, राइट. तो आपको जब सोर्सेज की बात करते हो ना कि यहाँ का सॉइल है, तो वहाँ पर सिर्फ एक जरूरी नहीं है कि एक ही टाइप का सॉइल आपको दिखेगा, मे बी देर इज अ मिक्सचर. ठीक है, उसकी टेस्टिंग होती है. एंड क्ले सॉइल की अगर मैं बात करूँ, आपको यहाँ पर क्ले सॉइल दिख रहा होगा. ठीक है, काफ़ी ज़्यादा आपने क्ले देखा है, आपने क्ले देखा होगा, आपने कभी ना कभी क्ले से कुछ ना कुछ बनाया होगा,
राइट right? तो अगर मैं क्ले की बात करूँ ना, तो क्ले बहुत आराम से मॉइस्चर को होल्ड करके रखता है, बहुत आराम से, एंड इट इज़ वेरी मॉइस्ट ऑल्सो, काफ़ी चिकना जैसे हम कहते हैं, काफ़ी ज़्यादा होता है वो, एंड ऑल्सो इट फील्स लम्पी एंड स्टिकी वेन इट इज़ वेट लाइक अ क्ले. ओके, इट इज़ क्वाइट स्टिकी and rock hard when dry. It is rock hard when it is dry and clay drains poorly. ठीक है, पानी क्योंकि ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है तो नीचे पानी लाने नहीं देता वो इतनी आसानी से. ठीक है, जब कोई चीज़ आपकी ऊपर ही एब्जॉर्ब कर लेगी पानी को, क्या वो नीचे आने देगी उसे आराम से? बिल्कुल नहीं. अगर कोई चीज़ आपको ऊपर ही होल्ड कर रही है तो वो एंटर नहीं करने देगी उसे नीचे, राइट? तो यस, क्ले ड्रेन्स वेरी पोअरली, नीचे पानी नहीं ड्रेन करने देता. फ्यू एयर स्पेसेस आपको दिख सकते हैं, नॉट मोर देन लाइक, ये नहीं होगा कि आपको हर जगह बहुत ज़्यादा पोर्स और बहुत ज़्यादा हवा भरी हुई दिखेगी उसके अंदर. वॉर्म स्लोली इन द स्प्रिंग्स, बहुत ज़्यादा धीरे गति से वो गर्म होता है स्प्रिंग सीजन में, एंड हैवी टू कल्टिवेट, इट इज़ क्वाइट हैवी टू कल्टिवेट. तो इसलिए अगर मैं एग्रीकल्चर की बात करूँ तो क्ले कॉन्टेंट उसमें फिर भी कम होगा, बट लोमी सॉइल उसमें ज़्यादा होगा एग्रीकल्चर लैंड में. ठीक है, एंड इफ ड्रेनेज इज इम्प्रूव प्लांट्स ग्रो वेल एज इट होल्ड्स ऑल द न्यूट्रिएंट्स एंड देन मेनी अदर. अगर इसका पानी आराम से नीचे आ जाए सो दैट वी कैन रिप्लेस, आप और पानी डालोगे तो फिर आराम से नीचे चले जाएगा, राइट? तो अगर ये थोड़ा सा ड्रेनेज का जो प्रॉब्लम होता है वो थोड़ा ठीक कर दे तो इसके अंदर बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, तो इसके अंदर काफ़ी सारे प्लांट्स भी उगते हैं. लेट मी शो यू, दीज आर ऑल द कैटेगरीज दैट यू विल सी जो आपके क्ले सॉइल, जो आपके क्ले सॉइल में उगते हैं. प्लांट्स एग्जाम्पल है डे लिली, देन यू हैव हेलिलियम. हेलिलियम इज शोन है, ये है आपका हेलिलियम जो ग्रो करता है इन योर क्ले सॉइल. देन यू हैव फेलॉक्स, देन यू हैव लाइट्रिस, ऑल द कैटेगरीज दे ग्रो इन योर क्ले सॉइल. जिनको आराम से जो भी क्ले सॉइल के अंदर जो भी न्यूट्रिएंट्स, मॉइस्चर या ड्रेनेज प्रॉब्लम है वो उस सब में एडजस्ट करके दे कैन ग्रो इन योर क्ले सॉइल. ठीक है, जब मैं क्ले सॉइल के आपको कैरेक्टर्स बता रही थी, दैट इज लम्पी, स्टिकी, रॉक हार्ड, ड्रेन्स वेरी पोअरली, ये सब कैटेगरीज के बावजूद ये प्लांट्स ग्रो हो जाते हैं, राइट? अब ये नहीं है कि कोई और प्लांट जो लोमी सॉइल में उग रहा है वो यहाँ पर भी उग जाए, ऐसा नहीं हो सकता. ठीक है, अगर हो सकता है तो उसको बहुत सारी चीज़ें एडजस्ट करनी पड़ेंगी. अगर इफ़ ऐसे लोमी सॉइल और क्ले सॉइल तो ज़्यादा मॉइस्चर का फ़र्क नहीं है, बट इफ़ ऐसे सैंडी सॉइल और क्ले सॉइल तो बिल्कुल ऑपोजिट है. तो ऐसा नहीं कि जो क्ले सॉइल में प्लांट्स उग रहे हैं वो मैं सैंडी में भी उगा दूँ, ऐसा मोस्टली नहीं होगा. ठीक है, ज़्यादा सर्वाइव नहीं कर पाएगा प्लांट. लेट्स सी सैंडी सॉइल. सैंडी सॉइल इज़ योर सेकेंड कैटेगरी, एंड इफ़ ऐसे इट फ्री ड्रेनिंग सॉइल है, आराम से पानी नीचे चल जाता है, आपको यहाँ दिख रहा होगा बिल्कुल सैंड की तरह ही है सॉइल. ठीक है, देन यू हैव ग्रिटी टच, जैसे आपको सैंड टच करके लगता है हल्के हल्के पेबल्स हाथ में आते हैं, ऐसे आपको सैंडी सॉइल भी फील होता है. वॉर्म्स अप क्विकली, आराम से गर्म हो जाता है वो, सिंस इट इज स्टोन्स वो, और वो बहुत ईजिली गर्म हो जाते हैं, तो सैंडी सॉइल आपका बहुत आराम से वॉर्म हो जाता है. ईजी टू कल्टिवेट एंड ड्राइज आउट रैपिडली. मे लैक न्यूट्रेंट्स इफ आई कंपेयर विद द क्ले सॉइल, आराम से इसमें न्यूट्रेंट्स की कमी हो सकती है, विच आर ईजिली वॉश थ्रू द सॉइल इन द वेट वेदर. आराम से वॉश हो जाते हैं वेट वेदर के टाइम पे, अगर जो भी न्यूट्रेंट्स होंगे वो होल्ड नहीं कर पाते ज़्यादा, वो वॉश भी हो सकते हैं. एंड ऑफ्टन कॉल्ड अ हंग्री सॉइल, इट इज़ ऑफ्टन कॉल्ड अ हंग्री सॉइल फॉर द न्यूट्रेंट्स. सो इफ आई से क्ले, अगर मैं क्ले की बात कर रही थी तो क्ले में ऐसा था कि वो चीज़ें होल्ड कर पा रहा था, बट ड्रेनेज, वाटर ड्रेनेज की थोड़ी प्रॉब्लम हो रही थी कि वो इतना होल्ड कर रहा था कि पानी नीचे नहीं आ रहा था. सैंडी सॉइल में आराम से पानी नीचे आ जाता है, कोई मतलब तकलीफ की बात नहीं होती सैंडी सॉइल में, बट इसमें फिर न्यूट्रिएंट्स भी इतनी आसानी से होल्ड नहीं हो पाते, इसलिए हम इसे हंग्री सॉइल भी कहते हैं. चलिए आगे बढ़ते हैं. व्हाट आर द प्लांट्स दैट ग्रो इन योर सैंडी सॉइल? इफ आई से द नंबर वन इज अ ट्यूलिप, इट इज़ वेरी ब्यूटीफुल फ्लावर. देन सेकंड इज योर ब्रूम, एंड थर्ड इज अ ट्री मैलो. दीज आर द सम ऑफ द प्लांट्स दैट कैन ग्रो इन योर सैंडी सॉइल कंडीशंस. इनको सैंडी सॉइल जो न्यूट्रिएंट्स इतना होल्ड नहीं कर पाता, ये इसमें भी ग्रो कर जाते हैं. ट्यूलिप, ब्रूम, ट्री मैलो आर द एग्जाम्पल्स फॉर योर सैंडी. Okay, let's move on and let's move on to our third category, that is slitty soil. Yes, slitty soil, जैसे आपको दिख रहा है, it is smooth in touch, काफ़ी smooth होगा touch में, it is very soapy also. ठीक है, you have seen your soap, right? It is very slippery,
राइट, काफी स्लिपरी होता है। तो ऐसी आपका स्लिटी भी आपको ऐसा फील होगा कि जैसे कि कुछ चिपचिपा स्लिपरी सब्सटेंस है, ऐसे आपको टच में फील होगा। एंड वेल ड्रेन सॉइल, इसमें भी पानी की कोई ड्रेनेज की वो नहीं होती प्रॉब्लम। रिटेन्स मॉइस्चर, आराम से मॉइस्चर होल्ड भी कर लेता है। रिचर इन न्यूट्रिएंट्स, मोर फर्टाइल एंड देन सैंडी सॉइल। सैंडी सॉइल की बात करूँ, क्ले से नहीं, सैंडी सॉइल से कंपेयर करूँ तो उससे तो बहुत लाख गुना बेटर है। वाटर थोड़ा बहुत होल्ड और ड्रेनेज सिस्टम दोनों ऑपोजिट चीज़ों में बेटर है एंड ईजियर टू कल्टिवेट देन क्ले। क्ले से ईजी कल्टिवेट, तो क्ले और सैंड के कहीं बीच में आ रहे। अगर मैं बात करूं कि कितने आसानी से न्यूट्रिएंट्स होल्ड कर लेता है तो स्लिटी भी कर लेता है, नॉट मोर देन क्ले बट नॉर्मल अमाउंट में कर लेता है। सैंडी की अगर बात करूं तो आराम से ड्रेन हो जाता है यहाँ पर पानी, तो स्लिटी में भी ड्रेनेज की इतनी वेल ड्रेन्ड है, ये भी वेल ड्रेन्ड सॉइल है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर मैं क्ले की बात करूँ, जैसे क्ले आराम से मॉइस्चर होल्ड कर लेता है, स्लिटी भी रिटेन कर लेता है मॉइस्चर को ईजिली। तो स्लिटी कहीं ना कहीं क्ले और सैंडी के बीच में है एंड इट इज़ अ गुड ऑप्शन फॉर प्लांट्स। तो और आराम से कल्टीवेट भी हो जाता है आपका स्लिटी में। सैंडी में जैसे कल्टीवेट होता है उतना तो नहीं, बट क्ले से बेटर है। ठीक है, हैवियर देन द सैंड एंड सॉइल स्ट्रक्चर इज वीक एंड ईजिली कॉम्पैक्टेड, अ वेरी गुड सॉइल इफ वेल मैनेज। अगर आप ढंग से मैनेज करोगे तो इसमें आराम से प्लांट की ग्रोथ आपको दिख सकती है। लेट्स सी सम ऑफ द एग्जाम्पल्स। नंबर वन एग्जाम्पल इज जो आपको स्लिटी टाइप ऑफ सॉइल में जो प्लांट्स दिखते हैं, नंबर वन इज योर महोनिया। नंबर वन इज योर महोनिया। सो महोनिया प्लांट एंड न्यूजीलैंड फ्लैक्स, आपको ये जो दोनों दिखेंगे, ये जो दोनों आपको दिखेंगे, दीज आर द एग्जाम्पल्स फॉर योर स्लिटी सॉइल। स्लिटी सॉइल के एग्जाम्पल्स है ये दोनों प्लांट्स, महोनिया एंड न्यूजीलैंड फ्लैक्स। ओके, लेट्स मूव ऑन एंड लेट्स टॉक अबाउट योर पीटी सॉइल। ओके, लेट मी टेल यू, जो तीन मेन कैटेगरीज थी आपकी, योर क्ले, सैंडी एंड योर स्लेटी वन, ये हमने डिस्कस कर लिया है। लेट जस्ट डिस्कस अनदर कैटेगरी, दैट इज योर पीटी सॉइल। पीटी सॉइल आपको काफ़ी डेंस यहाँ पर दिख रहा है, राइट, इट कंटेन्स अ मच हायर प्रोपोर्शन ऑफ ऑर्गेनिक मैटर, काफ़ी लाइक गार्डन सॉइल की तरह इसमें काफ़ी ऑर्गेनिक मैटर होता है। ऑर्गेनिक मैटर, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय ऑर्गेनिक मैटर? लाइक एनीथिंग दैट कैन डीकम्पोज, लाइक योर ऑर्गेनिक मैटर, जैसे ये किचन वेस्ट है, इट कम्स इन योर ऑर्गेनिक मैटर। ठीक है, तो आराम से डीकम्पोज हो जाते हैं, दे आर वेरी बायोडिग्रेडेबल। तो ये सब क्या करते हैं, ये खाद को काफ़ी अच्छा क्वालिटी मॉइस्चर देते हैं, योर ऑर्गेनिक मैटर कंपोस्ट, उनके बाद वो अच्छे हम मेन्योर बनाते हैं फॉर द प्लांट्स। तो ये उसी कैटेगरी में, इसमें काफ़ी ऑर्गेनिक मैटर है एंड सॉइल इज एसिडिक नेचर इनहिबिट्स डीकम्पोजिशन। ये जो सॉइल है इट इज़ एसिडिक, इट इज़ नॉट न्यूट्रल, इट इज़ एसिडिक इन नेचर। सो जो प्लांट्स एसिडिक नेचर में उग सकते हैं वही उगेंगे आपके पीटी सॉइल में। रिमेंबर दिस, ये एक कोई नॉर्मल कैटेगरी नहीं है कि भाई किसी को भी ग्रो करवा दिया। एसिडिक सॉइल कंडीशन में अगर कोई ग्रो कर सकता है तभी आप पीटी सॉइल यूज़ करोगे, वरना अगर आपने यूज़ करा तो प्लांट बिल्कुल ग्रो नहीं करेगा, वो डेड हो जाएगा। बट दिस मीन्स देर आर फ्यू न्यूट्रिएंट्स एंड डार्क इन कलर, वार्म अप क्विकली, हाईली वाटर रिटेंटिव एंड मे रिक्वायर ड्रेनेज इफ द वाटर टेबल इज नियर द सर्फेस। फैंटास्टिक फॉर द प्लांट ग्रोथ इफ फर्टिलाइजर इज एडेड। अगर आप फर्टिलाइजर ऐड कर दोगे सो इट इज़ गुड फॉर द प्लांट ग्रोथ, बट ओनली इन द एसिडिक कंडीशन अगर प्लांट ग्रो कर सकता है। एसिडिक कंडीशन की वजह से इट के नॉट होल्ड मच न्यूट्रिएंट्स एंड इट इज़ वेरी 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 डार्क इन कलर ऑल्सो। सो लेट्स मूव ऑन टू आवर एग्जाम्पल्स ऑफ द पी टी सॉइल। हेदर जो फ्लावर प्लांट है वो उग सकता है आप एसिडिक कंडीशन में एंड लैंटर्न ट्री ऑल्सो, इट इज़ वेरी ब्यूटिफुल। दोनों एग्जाम्पल्स कैन ग्रो इन योर पी टी सॉइल। ठीक है, आगे बढ़ते हैं एंड वी हैव ये चौकी सॉइल। चौकी में काफ़ी चंक्स आपको दिखेंगे, ठीक है, एंड इट इज़ बेसिक इन नेचर, इट इज़ बेसिक इन नेचर एंड इट इज़ अ पी एच ऑफ 7.5 एंड मोर। सी, यहाँ पर 7.5 से ऊपर बोला गया है, 7 इज़ योर न्यूट्रल, अगर 7.5 से ऊपर जा रहा है देन इट इज़ बेसिक, और अगर नीचे जा रहा है देन इट इज़ एसिडिक। तो दैट मीन्स कि जो आपका ये जो पी टी सॉइल था इसका पक्का 7 से क्या होगा, 7 से आपका लेस होगा, राइट, जो भी इनका पीएच होगा, जो भी इनका पीएच होगा वो क्या होगा, 7 से कम होगा। ठीक है, तो पीएच इज लेस देन 7 है बिकॉज यहाँ पर क्या है, इट कैन बी 6, इट कैन बी 5, ठीक है, ज़्यादा एसिडिक तो नहीं होगा, इट विल बी अराउंड 7 ओनली, बट
लाइक 6.5, 6.7 ऐसी ऐसी कैटेगरीज हो सकती है बीटी सॉइल में, सिंस इट इज़ रिटन इट इज़ एसिडिक. बट इफ़ आई टॉक अबाउट चौकी सॉइल, इट इज़ वेरी बेसिक इन नेचर, इट इज़ हैविंग अ पीएच मोर देन 7. ठीक है, देन यू हैव योर स्टोनी नेचर. चौकी सॉइल जो है उसमें ऐसा लग रहा है काफ़ी चंक्स के स्टोन्स भर दिए गए हैं एंड इट इज़ वेरी फ्री ड्रेनिंग, ड्रेनिंग की कोई दिक्कत नहीं है पानी नीचे आने की. देन यू हैव ऑफ्टन ओवरलेज ऑफ चॉक्स एंड लाइम स्टोन बेड रॉक. आपने देखा होगा इट हैज़ अ कॉम्पोजिशन ऑफ ये चॉक एंड लाइम स्टोन की तरह बिल्कुल सेम है, जिस चॉक के चंक्स होते हैं वैसे ही आपको वहाँ कॉम्पोजिशन दिख रहा है ना. दिस मीन्स सम मिनरल्स सच एज मैगनीज आयरन बिकम अनअवेलेबल टू द प्लांट्स कॉजिंग पुअर ग्रोथ एंड येलोइंग ऑफ द लीव्स. ठीक है, इतने मिनरल्स ये होल्ड नहीं कर पा रहा है बिकॉज ऑफ इट्स कॉम्पोजिशन, इट इज़ नॉट होल्डिंग मच मिनरल्स लाइक मैगनीज. कुछ कुछ मिनरल्स जैसे हमें है, हमें मिनरल्स थोड़ी बहुत अमाउंट में चाहिए होता है, ऐसे सॉइल को भी थोड़ी बहुत अमाउंट में बट नेसेसरली वो मिनरल्स चाहिए होते हैं. तो अगर कोई सॉइल इन मिनरल्स को होल्ड नहीं कर पाता सो उन प्लांट्स के लिए काफ़ी दिक्कत हो जाती है. सो इफ़ आई टॉक अबाउट मैगनीज आयरन, दे आर वेरी हैवी मेटल्स, कम अमाउंट में चाहिए होता है बट अगर वो नहीं मिल रहा तो पुअर ग्रोथ हो सकती है एंड आपको लीक्स भी येलो होती हुई दिख सकते हैं. अगर ग्रो भी हो जाए प्लांट उसके बाद, दिस कैन बी रेमिडीड बाय एडिंग फर्टिलाइजर. फर्टिलाइजर्स हेल्प करते हैं जो भी आपके मिनरल्स और जो भी चीज़ों की कमी हो रही है उन सबको ऐड करने में, तो आप फर्टिलाइजर्स ऐड कर सकते हो अगर किसी मिनरल्स की कमी हो रही है. प्लांट्स इन द चौकी सॉइल इज लिलेक एंड देन यू हैव विगला. ये दोनों एग्जाम्पल्स हैं आपके चौकी सॉइल के प्लांट्स की. ठीक है, आगे बढ़ते हैं. देन वी हैव योर लोमी सॉइल, इट इज़ वेरी इम्पोर्टेंट एंड आपको दिखेगा इसमें भी आपको काफ़ी मॉइस्चर दिख रहा है. परफेक्ट सॉइल जिसे हम कहते हैं दैट इज़ अ लोमी सॉइल, दैट इज़ यूज इन योर एग्रीकल्चर लैंड. आपने देखा होगा क्रॉप्स के लिए वी यूज़ द लोमी सॉइल वाला कॉम्पोजिशन एंड वी आउट द एंड देन वी एड द काउ डंग ऑल्सो. इट हैज़ अ वेरी गुड स्ट्रक्चर, ड्रेन्स वेल, रिटेन्स द मॉइस्चर, फुल ऑफ न्यूट्रेंट्स, ईजी टू कल्टिवेट. सबसे मेन प्रॉब्लम होती है अगर हम एग्रीकल्चर की बात करें तो इट हैज़ टू बी वेरी ईजी टू कल्टिवेट द क्रॉप्स. सो येस इट इज़ ईजी टू कल्टिवेट, आराम से न्यूट्रेंट्स पहुँचा देते हैं आपके क्रॉप्स में एंड इट रिटेन्स द मॉइस्चर ऑल्सो. जो लगभग मॉइस्चर चाहिए होता है सॉइल में वो भी वो रिटेन कर लेते हैं एंड इट हैज़ ऑल द बेनिफिट्स, ना ज़्यादा ओवर है ना ज़्यादा कम है. सो इट इज़ अ परफेक्ट सॉइल, व्हाट डू यू कॉल इट एज अ परफेक्ट सॉइल. इट हैज़ अ गुड स्ट्रक्चर, इट इज़ हैविंग ड्रेनेज प्रॉब्लम नहीं है, रिटेन्स द मॉइस्चर, फुल ऑफ न्यूट्रिएंट्स. And yes, it is very easy to cultivate as well. So, warms up quickly in the spring, doesn't dry out in the summer. Now, वो गर्मी में सूख जाता है soil, ठीक है? और ना ही वो spring में बहुत जल्दी गर्म हो जाता है, ठीक है? It warms up, but in a normal speed, ठीक है? Consider yourself very lucky if you have this soil. Okay. Plants in loamy soil की बहुत सारे examples थे, but I have written two. Wisteria, जो कि एक climber tree है, ठीक है? And then you have dog's tooth violet. It has a very interesting name. It looks like a tooth only. So the dog's tooth violet plant hai, wo bhi aapka loamy soil mein grow karta hai. So you have your two examples of a loamy soil. I have not written more than two or three because isse kya hota hai, confusion ho jayegi. Since you have so many types of soils, you have to learn at least two examples of each soil. Theek hai, jab aapko likhne ko diya jayega ki theek hai, you know about the soil, tell me the examples. तो एग्जाम्पल्स में अगर आप पहले स्टार्टिंग में दो या तीन याद कर लो फॉर ईच सॉइल. इफ़ यू वांट मोर यू कैन ऐड मोर आल्सो, बट स्टार्टिंग में मैं आई वुड एडवाइस कि पहले दो तीन करके सारे एग्जाम्पल्स आप अच्छे से कैटेगरी डिवाइड कर दो एंड देन यू कैन ऐड मोर एग्जाम्पल्स फॉर अ पर्टिकुलर सॉइल. आई हैव नो प्रॉब्लम. ठीक है, आगे बढ़ते हैं. देन लेट्स टॉक अबाउट समथिंग एल्स. यू हैव स्टडीड टाइप्स ऑफ सॉइल्स नाउ, टाइप्स, सोर्सेस हमने ऑलरेडी कर लिए हैं आपके सॉइल के. ठीक है, लेट्स गो, लेट्स टॉक अबाउट दिस सॉइल पॉल्यूशन. ओके, सो व्हेन आई टॉक अबाउट योर सॉइल पॉल्यूशन, यू नो कि सॉइल पॉल्यूशन जो होता है वो ऐसी तो चीज़ नहीं है कि कोई बाहर से आके कर रहा है. वी नो कि हमारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से ये सॉइल पॉल्यूशन देखने को मिलता है. वी हैव योर एयर पॉल्यूशन, नॉइज पॉल्यूशन एंड यू हैव योर वाटर पॉल्यूशन, देन यू हैव योर सॉइल पॉल्यूशन एज वेल. Sometimes people throw polythene bags and plastic articles in the soil. They pollute the soil.
अगर आप देखो यहाँ पर पॉलीथीन बैग्स तो इतना कॉमन चीज़ है, इट इज़ योर प्लास्टिक, इट इज़ अ टाइप ऑफ प्लास्टिक, पॉली इथाइलिन और किन से पॉलीथीन। सो आराम से ये आपका पोल्यूशन मचाता है, क्यों? क्योंकि इतने आसानी से डिग्रेड नहीं होता नेचर में, इट इज़ नॉट ईजली डीकम्पोज इन नेचर किसी भी फैक्ट से, वेदर इट्स अ टेम्परेचर, प्रेशर या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, कोई भी डीकम्पोज नहीं कर पाता इतनी आसानी से प्लास्टिक को, तभी इतना वो मेजर कंसर्न बन चुका है। प्लास्टिक को तोड़ना और एक इनसे डीकम्पोज करना किसी भी सोर्स से, इट इज़ नॉट ईजी। थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स तक आपको प्लास्टिक वहीं घूमता रहेगा अगर आपने प्लास्टिक जाके फेंक दिया, एनी टाइप ऑफ प्लास्टिक। हमारे पास एक ही ऑप्शन रहता है, वी कैन रिसाइकल सम ऑफ द प्लास्टिक। हर प्लास्टिक आपका रिसाइकल नहीं हो सकता, इस सोच में ना रहें कि सारे प्लास्टिक्स आपके आराम से वो हो सकते हैं, रिसाइकल हो सकते हैं, ऐसा नहीं होता। बिकॉज रिसाइकल करते वक्त हीट देनी होती है, एंड सम ऑफ द प्लास्टिक्स दे कैन नॉट विदस्टैंड द लेवल ऑफ हीट दैट इज प्रोवाइडेड इन रिसाइकलिंग। तो रिसाइकलिंग के टाइम पे जो आपका हीट लेवल होता है वो काफ़ी हाई होता है, एंड बहुत सारे प्लास्टिक वहीं पर टूट जाते हैं, वो रिसाइकल नहीं हो पाते किसी पर्टिकुलर शेप या पर्टिकुलर मटीरियल में। तो इसीलिए हर प्लास्टिक आप रिसाइकल नहीं कर सकते, बट कुछ प्लास्टिक को रिसाइकिल कर दिया जाता है तो ठीक है, हम उसको रीयूज कर लेंगे रिसाइकिल करके। यू हैव योर 3 आर्स, रिड्यूस, रीयूज एंड देन यू हैव रिसाइकल, राइट? पहले तो उसे कम यूज करो, रिड्यूस द यूजेज, देन यू हैव योर रीयूज, अगर आपके पास है तो उसको तब तक यूज करो जब तक आप यूज कर सकते हो, देन यू हैव योर रिसाइकल। अगर वो बिल्कुल यूज हो चुका है, आपने बिल्कुल उसे फेंक दिया है, देन गो फॉर रिसाइकलिंग, उसे रिसाइकल कर लो अगर वो रिसाइकल हो सकता है। उनका क्या करें जो रिसाइकल भी नहीं होते, वो तो एनवायरनमेंट में घूम रहे हैं। तो इसीलिए सॉइल पोल्यूशन सबसे पहले पॉलिथीन बैग्स और प्लास्टिक आर्टिकल से ही होता है, और वो सॉइल के अंदर जो न्यूट्रिएंट्स और जो गैसेस हैं लाइक ऑक्सीजन एंड एवरीथिंग, वो ब्लॉक कर सकता है। पॉलिथीन बैग्स कहीं पर भी अगर वाटर बॉडीज में है, आपका सॉइल में है, दे कैन ब्लॉक आराम से ऊपर की लेयर वो ब्लॉक कर सकता है, वो कुछ भी चीज़ को पास थ्रू नहीं होने देगा अपने थ्रू, राइट? तो अगर मैं किसी चीज़ के ऊपर, जैसे आई एम डूइंग कंपोस्टिंग, मैं अपने किचन वेस्ट का कंपोस्ट बना रही हूँ, इफ़ आई ऐड अ प्लास्टिक बैग या लेयर, प्लास्टिक शीट अगर मैं उस कंपोस्ट के ऊपर लगा दूँ, तो ना तो आपके रेड वॉर्म्स या अर्थ वॉर्म्स जी पाएंगे, ना वो रिस्पायर कर पाएंगे, ऑक्सीजन का लेवल गिर जाएगा सॉइल के अंदर। तो ये हर चीज़ कहाँ से हो रही है? मेरी पॉलिथीन शीट लगाने, ठीक है? तो पॉलीथीन से आप कोई उम्मीद नहीं रख सकते, वो सिर्फ और सिर्फ पॉल्यूशन की कैटेगरी में ही आएगा, जो चीज़ पॉल्यूशन मचाते हैं, जो इट इज़ नॉट नेसेसरी फॉर द सॉइल और एनी प्लांट। पॉलीथीन बैग्स किसी काम के नहीं होंगे सॉइल में, ठीक है? दे पॉल्यूट द सॉइल एंड ऑल्सो हिल द यूजफुल ऑर्गेनिज्म लिविंग इन द सॉइल। सम अदर सब्सटेंसेज लाइक केमिकल्स, पेस्टिसाइड्स ऑल्सो पॉल्यूट द सॉइल। इफ आई डोंट टॉक अबाउट द पॉलीथीन बैग्स, देन यू हैव योर फर्टिलाइजर्स एंड पेस्टिसाइड्स दैट कम फ्रॉम योर फार्मिंग, एंड देन यू हैव योर इंडस्ट्रियल वेस्ट कमिंग, लाइक जितने भी इंडस्ट्रीज में केमिकल्स यूज होते हैं वो कहाँ जाते हैं? वेस्ट होते हैं वो, राइट? वो वेस्ट होता है, उसको बिना ट्रीट करे अगर हम वाटर बॉडीज में या सॉइल की तरफ डाल दें तो किसको प्रॉब्लम होगी? हमें इनडायरेक्टली होगी, ऐसा नहीं कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती, जो ऑर्गेनिजम्स में हम सॉइल में रह रहे, वाटर में रह रहे, उन्हीं को होगी, नहीं, अल्टीमेटली आता हम ही पे है हर चीज, ठीक है? तो इफ आई टॉक अबाउट योर वाटर बॉडीज, अगर इंडस्ट्रीज का वेस्ट जो केमिकल वेस्ट होता है बिना ट्रीट करे, बिना केमिकल्स हटाए या उसे न्यूट्रल करे, एसिडिक के बेसिक वेस्ट जो होते हैं उनको सीधे वाटर बॉडीज में फेंक दिया जाए, तो सबसे पहले तो एक्वेटिक लाइफ को बहुत दिक्कत होगी, ना ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी उन्हें अंदर, डिजॉल्व ऑक्सीजन कम हो जाएगा उनका पानी के अंदर, देन ब्लॉकेज हो सकती है। प्लास्टिक बैग्स अगर, प्लास्टिक स्ट्रॉज अगर हम डालें तो बहुत सारे एक्वेटिक स्पीशीज को काफ़ी तकलीफ होती है सांस लेने में, या कभी वो चीज़ें वो फंस जाती हैं उनके पार्ट्स में। और जो केमिकल्स और पेस्टिसाइड्स होते हैं वो वाटर और सॉइल पोल्यूशन भी मचाते हैं। तो ये सब चीज़ें हमें देखनी चाहिए, अगर वो कहीं पर पोल्यूशन या कोई भी नेचर को हार्म कर रहा है तो हमें ट्रीट करे बिना इन चीज़ों को थ्रो नहीं करना चाहिए, राइट? या कुछ चीज़ें हम बैन भी कर सकते हैं, लाइक पॉलिथीन बैग्स, उसकी जगह हम जूट बैग्स यूज़ कर सकते हैं, सम अदर मटीरियल जो आराम से डिग्रेड हो जाए। पॉलीथीन अगर मैं बात करें तो पॉलीथीन में अगर हम ऐसी कोई चीज़ ऐड कर दें जो कि उसका कॉम्पोजिशन रखे, बट मतलब उसकी प्रॉपर्टीज रखे ऑफ होल्डिंग थिंग्स, बट वो डिकम्पोज हो जाए तो बेटर रहेगा। टू प्रिवेंट द सॉइल पॉल्यूशन द यूज ऑफ पॉलीथीन बैग्स मस्ट बी बैन एंड द वेस्ट प्रोडक्ट्स एंड केमिकल्स मस्ट बी ट्रीटेड बिफोर दे आर रिलीज इनटू द सॉइल।
The use of pesticides in the agriculture field must also be minimized in order to prevent the soil pollution. Now, how to write the answer? जो मैंने आपको बोला हुआ यहाँ लिखा हुआ है. आगे बढ़ते हैं. Let's talk about your soil की profile. Now we all have our profiles, right? Soil की भी profile होती है. Soil की profile ऐसी होती है कि soil is formed by breaking down of rocks, right? बहुत सालों तक rocks टूटते हैं टूटते हैं टूटते हैं टूटते हैं and then they make छोटे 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 pebbles and उससे अलग अलग category के आपके soil बनते हैं. Depending on कौन से nutrients या क्या चीज़ें मिली हुई हैं आपको different type के soils दिखते हैं. Soil is formed by breaking down of rocks by the action of wind, natural causes की वजह से. सॉइल का जो सॉइल आपका बना है रॉक्स टूटे कैसे? जैसे रॉक्स आपके हवा से तेज़ हवा से या यू कैन से वाटर के बार बार आने की वजह से वो टूट रहे हैं. क्लाइमेट की वजह से टेम्परेचर या प्रेशर की वजह से वो टूट गए हैं. दिस इज नोन एज वेदरिंग. रॉक्स का टूटना नेचुरल कंडीशंस की वजह से लाइक टेम्परेचर प्रेशर वाटर देन यू हैव योर विंड इनकी वजह से अगर आपका रॉक्स टूटते हैं देन दे मेक द सॉइल. उसे हम कहते हैं वेदरिंग. उसे हम क्या कहते हैं? वेदरिंग. उसे हम कहते हैं वेदरिंग. ड्यूरिंग दिस प्रोसेस द रॉक्स आर वॉन अवे टू फॉर्म द स्मॉल पार्टिकल्स बाय लॉन्ग एक्सपोजर ऑफ द एलिमेंट्स ऑफ द वेदर. यू कैन नॉट से कि रॉक्स दो दिन में सॉइल बना दिया, ऐसे नहीं हो सकता. वेदर के जो हार्मफुल और आई डोंट से हार्मफुल नहीं, I'm not saying harmful, I'm saying कि long exposure, long treatment of जो rock का हो रहा है टुकड़ों में जो बट रहा है because of the weather, वो काफ़ी लंबा process है. उसके बाद आपके soil बनती है, ठीक है. So during this process the rocks are worn away to form the small particles by long exposure of the weather. Weathering is a very slow process, काफ़ी slow process है. As it takes thousands of years for a huge rock to turn into fine particles. जैसे मैंने बोला कि दो दिन का काम नहीं है, साल लगते हैं weathering process में rocks के टूटने में to create your soil profile. The nature of the soil depends upon the rocks from which it has been formed and types of vegetation that grows on it. ठीक है, किस तरीके से वो soil बना है उसी से पता चलता है which type of soil it will be and किस type के crops या plants उसमें grow कर सकते हैं. The soil profile is a vertical section through different layers of the soil. अब जो soil profile की हम बात कर रहे हैं, it will have different kind of layers. और different layers में आपको different चीज़ें दिखेंगे. ठीक है, it's like a cake with different flavors. ऐसे आपका soil profile में भी बहुत अलग अलग तरीके के आपको layers दिखेंगे. Soil profile consists of different layers of soil which are called horizon. या you can say each horizon differs in the texture, कलर, डेप्थ एंड केमिकल कॉम्पोजिशन. आपको अलग अलग टाइप के हॉरिजॉन दिखेंगे एंड हॉरिजॉन में अलग अलग टाइप का आपको टेक्सचर, कलर. टेक्सचर इन द मीन किस टाइप का है? इज इट सॉफ्ट, इज इट हार्ड? रॉक्स की वजह से बहुत ज़्यादा हार्ड है टेक्सचर. किस टाइप का टेक्सचर है उसका टच करने पे? देन यू हैव योर कलर, किस टाइप का कलर है, कौन सी चीज़ उसमें मिली हुई है, कौन से मटीरियल्स, क्या कॉम्पोजिशन है उसकी एंड कितनी गहराई है, कौन सी लेयर है, ऊपर वाली लेयर है, नीचे वाली लेयर है. So we are going to talk about each layer of your soil. Let's see. So ये है आपका soil का थोड़ा सा composition. So सबसे पहले आता है आपका organic. सबसे पहले आता है आपका the top layer is your organic. Second layer here is your topsoil. Then third one is your subsoil. Then you have your bedrock. जो भी बड़े पार्टिकल्स, बड़े रॉक्स रह जाते हैं वो नीचे चले जाते हैं, ऊपर वालों की बहुत ज़्यादा वेदरिंग हो रखी है. फिर आता है आपका सब सॉइल, देन यू हैव योर टॉप सॉइल, देन यू हैव योर ऑर्गेनिक मैटर, जैसे कि आपका कंपोस्ट, वेजिटेबल, किचन वेस्ट, वो सब चीज़ें वो ऊपर की लेयर में भरी हुई होती है. देन यू हैव द मेन टॉप लेयर ऑफ द सॉइल, दैट इज द टॉप सॉइल, देन यू हैव योर सब सॉइल एंड देन यू हैव योर बेड रॉक. द अपर लेयर ऑफ द सॉइल वेयर द प्लांट्स ग्रो इज योर टॉप सॉइल. बेसिकली जो टॉप सॉइल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. ऑर्गेनिक मैटर, ऑर्गेनिक वेस्ट तो ऊपर होता ही होता है सॉइल के, बट जो शुरू हो रही है प्रोफाइल दैट इज स्टार्टिंग फ्रॉम योर टॉप सॉइल. इट इज द अपर मोस्ट लेयर ऑफ द सॉइल. इट इज यूजली डार्क इन कलर, ठीक ठाक डार्क होती है बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ मिनरल्स एंड ह्यूमस. ह्यूमस जहाँ पर होगा वहाँ तो आपको काफ़ी डार्क ब्राउन दिखेगा. प्रोवाइड्स न्यूट्रिएंट्स फॉर द प्लांट्स एंड सिंस द रूट्स ऑफ मोस्ट प्लांट्स आर कन्फाइंड टू दिस लेयर, जितनी भी रूट्स होंगी प्लांट्स की वो टॉप सॉइल तक जाती हैं. एंड ह्यूमस इज डार्क ब्राउन कलर्ड लेयर विच कंसिस्ट ऑफ डेड रॉटिंग रिमेन्स ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स. नाउ अभी तक हमने कुछ पॉइंट्स नोटिस करे हैं.
डेड रॉटिंग रिमेन्स से ये बनता है. इट हैज़ अ लॉट ऑफ ह्यूमस सो इट इज़ डार्क इन कलर. देन सारे जो रूट्स होते हैं आपके प्लांट के वो टॉप सॉइल तक सीमित होते हैं. इट हैज़ ऑल द मिनरल्स एंड ऑल द न्यूट्रिएंट्स फॉर अ प्लांट फॉर इट्स ग्रोथ एंड डेवलप. ठीक है, सो इट इज़ द अपर मोस्ट लेयर ऑफ योर सॉइल. इट हैज़ ऑल द न्यूट्रिएंट्स एंड मिनरल्स. इट इज़ हैविंग अ लॉट ऑफ ह्यूमस सो इट इज़ डार्क इन कलर. एंड इट इज़ अ टॉप मोस्ट लेयर है तो गहराई नहीं है, उसकी सबसे पहली लेयर है. एंड इट इज़ मेड अप ऑफ रॉटिंग डेड एनिमल्स एंड ऑर्गेनिजम्स. लेट्स मूव ऑन टू द लेट्स या कौन से टाइप के आपको ऑर्गेनिजम्स दिखेंगे. हेल्दी टॉप सॉइल की अगर मैं बात करूँ, इट इज़ अ होम टू सो मैनी क्रिएचर्स. यू कैन सी योर टर्माइट्स, यू कैन सी अर्थ वर्म्स, यू कैन सी बीटल्स, यू कैन सी सम स्मॉल स्पाइडर्स, एंड यू कैन ऑल्सो सी योर बैक्टीरिया एंड फंगाई एज वेल, जो हमें बिल्कुल भी नहीं दिखते. ठीक है, हमें नेकेड आइज से बिल्कुल नहीं दिखते आपके बैक्टीरिया या फंगाई, तो ये भी यहाँ पर है. लेट्स टॉक अबाउट दी टॉप सॉइल के नीचे का लेयर, दैट इज द सब सॉइल, दैट वी कॉल इट एज बी हॉरिजॉन. तो हम बी में आ चुके हैं. दिस लेयर ऑफ सॉइल लाइज जस्ट बिलो द टॉप सॉइल. इसका जो आपको डेप्थ बता रखी है, इट इज बिलो योर टॉप सॉइल. मतलब जो ऊपर था आपको टॉप सॉइल था, एंड योर बिलो इज योर सब सॉइल. इट इज मेड अप ऑफ स्लाइटली बिगर रॉक्स. थोड़ा सा वेदरिंग यहाँ पर कम दिखेगी. टॉप सॉइल में काफ़ी ह्यूमस था और काफ़ी ज़्यादा वेदरिंग थी, तो काफ़ी बारीक था कंपेयर टू योर बेड रॉक एंड योर सब सॉइल. काफ़ी बारीक था आपका टॉप सॉइल. जहाँ तक रूट्स जा रही है आपके प्लांट्स की, वो काफ़ी बारीक है. अब हम बात कर रहे हैं सब सॉइल. तो इसके थोड़े पार्टिकल बड़े होंगे आपके टॉप सॉइल से. ठीक है, अब हम बेड रॉक की बात करेंगे, तो बेड रॉक में तो बहुत ही बड़े बड़े पत्थर हैं. ठीक है, सो रॉक पार्टिकल्स आर बिगर देन टॉप सॉइल. इट डज नॉट हैव मच ह्यूमस एंड इज लाइटर इन कलर. यहाँ पर आपको क्योंकि ह्यूमस की क्वांटिटी कम दिखेगी, तो न्यूट्रिएंट्स की भी कमी होगी. यहाँ पर ह्यूमस की क्वांटिटी यहाँ पर बहुत ज़्यादा थी, तो ये बहुत डार्क कलर में था. ये बहुत आपका डार्क कलर में था. बट इफ आई से सब सॉइल में ह्यूमस की क्वांटिटी कम है, तो यहाँ पर कलर भी आपको लाइट दिखेगा कंपेयर टू योर टॉप सॉइल. दिस लेयर इज लेस फर्टाइल. काफ़ी कम फर्टाइल है देन द टॉप सॉइल एंड कंटेन्स फ्यू लिविंग ऑर्गेनिजम्स. द सब सॉइल इज रिच इन मिनरल्स एंड आयरन ऑक्साइड्स. काफ़ी मिनरल्स हैं, मिनरल्स की तो इतनी कमी नहीं है, बट इट इज़ लेस फर्टाइल फॉर अ प्लांट टू ग्रो. ठीक है, प्लांट के ग्रो करने के लिए इट इज़ लेस फर्टाइल एंड इट इज़ हैविंग लेस ह्यूमस. सो येस, मॉइस्चर की बात करूँ या इन सब चीज़ों की बात करूँ, इतना होल्ड नहीं कर सकता ये. एंड इट इज़ हैविंग बिगर पार्टिकल्स ऑल्सो. तो टॉप सॉइल से इसकी बिल्कुल ही चीज़ें बहुत चेंज्ड है एंड थोड़ा लाइटर कलर का ये है. आगे बढ़ते हैं आपका, देखते हैं इसके नेक्स्ट हम क्या डिस्कशन करने वाले हैं. तो हमने सब सॉइल की बात कर ली है, अब हम बात करते हैं आपकी. देखो यहाँ के जो रूट्स हैं आपके मोस्टली टॉप सॉइल तक ही हैं. थोड़े बहुत मे बी सब सॉइल तक चले जाएँ थोड़े बहुत रूट्स, बट जो फाइबरस रूट्स होते हैं वो यहीं तक आपके फैलेंगे, जो कि होगा आपका टॉप सॉइल. ठीक है, अब जो नेक्स्ट होगा वो आपका बेड रॉक होगा. उसके बीच में आपको एक लेयर दिख रही है यहाँ पर पेरेंट मटीरियल की. ठीक है, ये दो तो आपकी मेन है, सब सॉइल, टॉप सॉइल एंड बेड रॉक. उसके बीच में थोड़े पार्टिकल्स अब बड़े होने लगते हैं. एंड नीचे तो बिल्कुल हार्ड रॉक है, बिल्कुल नीचे तो बिल्कुल ही ऐसे सतह बन रखी है जैसे कि बिल्कुल ही पत्थर घुसा रखे हैं. तो बेड रॉक तो बिल्कुल ही अलग है, बट सब सॉइल और पेरेंट मटीरियल जो हम कह रहे हैं, सब सॉइल और बेड रॉक के बीच में एक ऐसी लेयर आ रही है जो कि थोड़ी बहुत आपकी बेड रॉक और सब सॉइल से बीच के पार्टिकल्स होंगे. द लेयर ऑफ सॉइल विच लाइज जस्ट बिलो द सब सॉइल इज योर सी हॉरिजॉन. इट कंसिस्ट ऑफ स्मॉल पीसेज ऑफ ब्रोकन रॉक्स. यहाँ पर भी कुछ अलग वेराइटी नहीं होगी. सिंस आप नीचे जा रहे हो तो आपको और बड़े बड़े रॉक्स दिखेंगे जहाँ पर वेदरिंग कम हो रही है. तो क्रैक्स, क्रीवेसेस, गड्ढे और आपको छेद दिखेंगे बहुत ज़्यादा, फॉर्म बाय द वेदरिंग ऑफ बेड रॉक और पेरेंट रॉक्स. ये जस्ट बेड रॉक के नीचे ऊपर, बेड रॉक के जस्ट ऊपर वाली लेयर है. बहुत सारे क्रीवेसेस, बहुत सारे होल्स आपको दिखेंगे. जब ये बेड रॉक का वेदरिंग होता है, थोड़ा बहुत जो टुकड़ों में टूटता है बेड रॉक, तो ये पेरेंट मटीरियल बनाता है जो आपके जस्ट ऊपर है. यू कैन से सब स्ट्रैटम. ठीक है, सब स्ट्रैटम लेयर आपका बनाता है जस्ट अबव द बेड रॉक, जस्ट अबव द बेड रॉक. रिमेंबर दिस. ठीक है, जस्ट उसकी जो ऊपर की लेयर है आपकी, वो इसलिए बन रही है क्योंकि वेदरिंग ऑफ द बेड रॉक हो रही है नीचे से. थोड़े बहुत जो बेड रॉक के ऊपर की लेयर होगी, जब वो टूट रही होगी, तो ये वाली लेयर आपकी बना रही है, दैट इज सी हॉरिजॉन. आइए बढ़ते हैं, लास्ट इज योर बेड रॉक, पेरेंट रॉक जो आपका लास्ट है, ये आपको दिख रहा होगा. सो इट इज़ योर बिलो द सी हॉरिजॉन जो हम बात कर रहे थे. इट इज़ अनटेथर्ड सॉलिड रॉक फाउंड विच इज़ कॉल्ड एज अ बेड रॉक.
इट इज़ अ नॉन पोरस. पोरस का मीनिंग होता है कि जब आपको बहुत ज़्यादा होल्स दिखते हैं. पोरस का मीनिंग होता है जब आपको होल्स और काफ़ी जैसे स्पॉन्ज होता है, स्पॉन्ज इज़ वेरी पोरस, यू कैन एक्चुअली डू लाइक दिस, ज़्यादा आप उसको आराम से कंप्रेस कर पाते हो, उसके बीच में काफ़ी पोर्स होते हैं, पोर्स के बीच में काफ़ी हवा भरी हुई होती है. सो इफ़ यू कंप्रेस द स्पॉन्ज, आराम से कंप्रेस हो जाता है. फॉर अ लॉन्ग टाइम अगर मैं बेड रॉक की बात करूँ, ना तो उसमें पोर्स होते हैं, ठीक है, और ना ही वो कुछ ऐसा होल्ड कर सकता है. रेन वाटर गेट्स कलेक्टेड ओवर इट फ्रॉम द वाटर टेबल एंड दिस लेयर इज हार्ड इनफ एंड डिफिकल्ट टू डिग विद अ स्पेड. आप इतनी आसानी से उसमें गड्ढा नहीं कर सकते एंड इज़ वेरी हार्ड, ठीक है, और जो भी है पानी इसके ऊपर कलेक्ट हो जाता है, ठीक है. तो ये था आपका बेड रॉक, टॉप सॉइल या सब सॉइल एंड ऑर्गेनिक मैटर लेयर. तो ये सबसे टॉप पे ऑर्गेनिक मैटर लेयर थी, बिल्कुल ही पतली लेयर है जो हमारे वजह से ही फॉर्म होती है. टॉप सॉइल मेन है आपकी फर्स्ट, देन सेकेंड सब सॉइल, देन यू हैव योर सब स्ट्रैटम एंड योर बेड रॉक, ठीक है. दीज आर द लेयर्स ऑफ योर सॉइल, दिस इज द सॉइल प्रोफाइल. प्रॉपर्टीज ऑफ सॉइल की बात करते हैं. सॉइल पोजेसेस मेनी प्रॉपर्टीज लाइक योर, इट कैन कंटेन एयर, इट कैन होल्ड वाटर मॉइस्चर, इट एब्जॉर्ब्स एंड सोक द वाटर एंड इट ऑल्सो अलाउ द वाटर टू पास थ्रू इट. कितना उसका परकुलेशन रेट है जिसकी अभी हम बात करेंगे. हाउ कैन द सॉइल अलाउ द वाटर टू ड्रेन बिलो इट, लेट्स सी. परकुलेशन रेट की अगर मैं बात करूँ, अगर आपको यहाँ पर पिक्चर दिख रहा होगा, हाउ टू मेजर परकुलेशन रेट एंड फर्स्ट ऑफ ऑल परकुलेशन रेट होता क्या है. परकुलेशन रेट का मीनिंग होता है कि कितनी आसानी से पानी आपका नीचे जा रहा है सॉइल से. अगर तो वह एब्जॉर्ब कर लेता है ऊपर ही तो पानी आराम से नीचे आएगा नहीं, और अगर वो एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है, इतना होल्ड नहीं कर पा रहा पानी को, तो आराम से पानी आपका नीचे आ जाएगा. तो परकुलेशन मीन्स कितनी आराम से पानी नीचे जगह बना के आ जाता है, मतलब परकुलेशन की ये है आपका कि आराम से पानी कितने आराम से, किस टाइम पे, कितने टाइम पे आपका पानी ऊपर से नीचे आ रहा है, दैट इज योर परकुलेशन. कितना टाइम ले रहा है, लाइक आई हैव टू वेराइटीज ऑफ सॉइल एंड मैंने ऊपर से पानी डाला. एक सॉइल में बहुत आराम से पानी आ रहा है नीचे आफ्टर लाइक 10 मिनट्स, इतनी क्वांटिटी मिली है मुझे, और इस सॉइल में जब मैंने पानी डाला तो आफ्टर 2 मिनट्स मेरे को यहाँ पर पानी मिल गया. आई एम जस्ट टेलिंग यू वन एग्जाम्पल. परकुलेशन रेट एक्सप्लेन करने के लिए आई हैड टू वेराइटीज ऑफ सॉइल. मैंने ऊपर से पानी डाला, एक में मेरे को बहुत जल्दी पानी आ गया नीचे और एक में पानी थोड़ा लेट आया है, टाइम लगा है, एंड ऑल्सो चेकिंग द क्वान्टिटी ऑफ वाटर, कितनी ऊपर रह गई कितनी नीचे आई है. तो परकुलेशन रेट इज नथिंग बट वाटर कैसे अपनी जगह बनाते हुए नीचे आता है, दैट इज योर परकुलेशन रेट. सॉइल इज वेरी पोरस इंडीड, इट हैज टाइनी पोर्स टू होल्ड समथिंग. When water is poured over it, then the some water gets absorbed in the process and rest passes through the soil. Like I said, ऐसा नहीं हो सकता कि मैंने पानी इतना डाला और इतना ही पानी मेरे को चाहे थोड़ी देर बाद मिला हो पर इतना ही पानी मिल गया, ऐसा नहीं होगा. अगर पानी लेट आ रहा है तो दैट मीन्स कि कुछ ना कुछ पानी ऊपर एब्जॉर्ब हो चुका है. तो टाइम का फैक्टर भी है यहाँ पर, और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली क्वान्टिटी ऑफ वाटर जो मेरे को नीचे मिली है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी, ठीक है, कि मैंने ऊपर से पानी डाला, कितना पानी मेरे हाथ में आया नीचे से, सॉइल के नीचे से. तो इट इज़ एक्टिंग लाइक अ फिल्टर पेपर, इट इज़ एक्टिंग लाइक समथिंग जो एब्जॉर्ब कर रहा है, लाइक चारकोल और समथिंग. चारकोल में आपका एब्जॉर्प्शन होता है, यहाँ हमें एब्जॉर्प्शन दिख रहा है. एब्जॉर्प्शन इज नथिंग बट जब कोई चीज़ बल्क में एब्जॉर्ब होती है. एब्जॉर्ब का मीनिंग क्या है, एब्जॉर्ब का मीनिंग है कि सरफेस प्लस बल्क में कोई चीज़ आपकी एब्जॉर्ब हो जाती है. तो सर्फेस इज नथिंग बट कि ऊपर भी हो रहा है उसका और बल्क के अंदर भी पानी चला गया. लाइक समथिंग लाइक इफ आई से चॉक, चॉक में अगर मैं इंक डालूं तो सिर्फ इंक आपकी बाहर की सतह पे चिपकती है, ना कि चॉक के अंदर जाते हैं, राइट. बट इफ आई टॉक अबाउट पानी एब्जॉर्ब होता है जब स्पॉन्ज में, तो पानी आपका पूरा स्पॉन्ज के अंदर भी घुस जाता है, स्पॉन्ज के बाहर भी घुस जाता है. तो दैट इज नोन एज एब्जॉर्प्शन. एब्जॉर्प्शन का मतलब होता है जब कोई चीज बल्क और सरफेस दोनों जगह जाए, ठीक है, थ्रू आउट आपका पानी एब्जॉर्ब हो चुका है. That is your absorption. Let's see कि percolation rate कैसे निकाला जाए. So percolation rate is the amount of water in ml that is percolated through the soil in unit time. तो time और कितना पानी लिया गया दोनों ही factor बहुत important है. The percolation rate differs in the different types of soil. Obviously अलग अलग soils की capacity अलग थी moisture hold करने की, तो आपको percolation rate भी अलग दिखेगा पानी का आते हुए. The process of the passing down the water slowly through the soil is known as percolation of water.
The rate of percolation is, the rate of percolation can be calculated by using the following formula. Percolation rate में आपको दिखेगा ml by minutes लिखा हुआ है यहाँ पर. तो ml means unit से पता चल जाता है कि formula क्या है. It is the amount of water and percolation time. कितना टाइम लिया है पानी ने ऊपर से नीचे आते हुए. लाइक दिस इज योर सॉइल ठीक है. एंड ये मैंने ऊपर से डाला पानी, ये डाला मैंने ऊपर से पानी, तो कितने जल्दी वो पानी यहां पर कलेक्ट हुआ है, कितना टाइम लिया है उसने नीचे आने में, और कितना पानी कलेक्ट हुआ है नीचे, उससे मेरे को पता चलेगा मेरा पर्कुलेशन रेट ऑफ दैट सॉइल. ठीक है. सो अमाउंट ऑफ वाटर, इफ आई से अमाउंट ऑफ वाटर एंड देन इट इज पर्कुलेशन टाइम. तो अमाउंट और अपॉन टाइम इज द फॉर्मूला फॉर योर रेट ऑफ पर्कुलेशन. किस रेट से पानी नीचे आया है, किस रेट, इंक्रीज हुआ है, डिक्रीज हुआ, दैट इज द रेट. ठीक है. फॉर एग्जाम्पल, इफ द वाटर इन अ बॉटल ए पर्कुलेट्स इन 20 मिनट्स, लेट्स से कि पहला जो मैंने लिया है ए एंड बी है, एंड ए में जो पर्कुलेशन रेट है आपका, ए में जो है इट इज टेकिंग 20 मिनट्स, एंड बी में कितना टाइम लगा है 15 मिनट्स. वेल सी, एक और मैंने कैटेगरी ले ली है सी में कितना टाइम लगा है आपका, सी में टाइम लगा है 25 मिनट्स. आप मेरे को खुद बताओ कि इसमें सबसे ज्यादा आपको टाइम किसमें लगा है, सी वाले में से ज़्यादा टाइम लगा है, जो कि है 25 मिनट नीचे आने में. देन पर्कुलेशन रेट जो है विल बी कैलकुलेटेड एज लाइक दिस. सब में मैंने 200 ml लिया, मैंने पानी की क्वांटिटी चेंज नहीं की सो दैट मैं कंपेयर कर पाऊँ. मैंने सिर्फ टाइम नोटिस किया, पानी मैंने सेम अमाउंट का लिया है. पानी इसलिए लिया है क्योंकि मैं कंपेयर कर सकूँ. अगर मैं पानी अलग अलग लूँगी, यहाँ 10 ml, यहाँ 20 ml, 30 ml, तो मेरे को आइडिया नहीं हो पाएगा कि कितना अमाउंट किसका है. फिर मुझे ज़्यादा कैलकुलेशन करनी पड़ेगी कंपेयर करने के लिए. तो मैंने क्या, अपने आप को इजी करने के लिए मैंने पानी क्वांटिटी हर जगह 200 ml कर दी. जो टाइम लगा है पहले वो आपको ए में टाइम जो लगा था वो था 20 मिनट्स इस पानी को आने में नीचे. फिर आपको बी में क्या लगा है 15 मिनट्स और सी में लगा है 25 मिनट्स. ओके, तो पर्कुलेशन रेट कुछ नहीं करना आपको, इन दोनों को डिवाइड करना है. अमाउंट ऑफ वाटर अपॉन टाइम टेकन फॉर द वाटर टू कम डाउन. ओके, सो पहले में आप देखोगे 200 और 20 करोगे, इट विल कम आउट टू 10 ml/min. ml/min इज द रेट ऑफ द पर्कुलेशन. 200 ml फाइव 15 मिनट्स हो जाएगा 13, और सी में आया आपका 8 ml सिर्फ नीचे. तो इससे मेरे को पता चल गया कि जितना टाइम वो लगा रहा है उतना अमाउंट मेरे को कम आई है. 8 ml/m जो है वो रेट बता रहा है आपको किस रेट से पानी नीचे आया है. ठीक है, किस रेट से, टाइम के हिसाब से कितनी अमाउंट आपको मिली है. अगर आप एक मिनट की बात करो तो आपको इतना ml मिल रहा था. अगर आप इस एक मिनट की बात करो 10 ml आ रहा था एक ही बारी में. ठीक है, सो दैट मीन्स कि यहाँ पर पानी बहुत ज़्यादा आ रहा है नीचे, यहाँ पर भी ओके आ रहा है, और यहाँ पर क्या आ रहा है आपका बहुत ही कम आ रहा है. यहाँ पर डिफरेंस क्या था, अमाउंट ऑफ वाटर में कोई डिफरेंस नहीं था. हर जगह 200 ml ही फिक्स कर रखा था मैंने, बट द डिफरेंस वॉज ओनली इन द टाइम 20 मिनट्स 15 and 25 मिनट्स. सिंस सबसे ज़्यादा कम टाइम जो था वो 15 मिनट्स बी वाले का था, तो आप देखोगे सबसे ज़्यादा अमाउंट भी पानी की वही निकली होगी. जिसने सबसे ज़्यादा कम टाइम लिया है उसी की अमाउंट भी सबसे ज़्यादा आपको दिख रही है, 13 ml/min. रेट सब उसका जो रेट था वो सबसे ज़्यादा आपको दिख रहा है तीनों केसेस में, ए बी और सी में. ये सबसे कम टाइम आपका बी ने लगाया है, बी वाले सॉइल ने, फिर लगाया आपके ए वाले सॉइल ने, और फिर सबसे ज्यादा टाइम लगाया सी वाले सॉइल ने. तो इसका रेट ऑफ पर्कुलेशन बहुत ही कम है, दैट इज 8 ml/min. पर्कुलेशन रेट सबसे ज्यादा किसका था, बी का, देन योर ए का, एंड देन योर सी का. दिस इज द पर्कुलेशन रेट. ठीक है, सबसे ज्यादा बी का था तो आराम से पानी नीचे आ गया, फिर ए का और फिर सी का. अब मैं अगर बताऊं इन शॉर्ट जो कंक्लूजन हमने ड्रॉ किया है कि पर्कुलेशन रेट इज द हाईएस्ट इन सैंडी सॉइल. सैंडी सॉइल जो मॉइस्चर इतना होल्ड नहीं कर पाता, वहां पर पानी बहुत आराम से नीचे आ जाता है, इसलिए इट इज हैविंग द हाईएस्ट पर्कुलेशन रेट. आप देखोगे पानी बहुत कम टाइम में नीचे आ जाएगा.
बिकॉज इट इज़ वेरी लूज. ऑन द अदर हैंड इफ एज ए क्ले सॉइल जो बहुत आराम से मॉइस्चर होल्ड करता है, इट इज़ हैविंग द लोएस्ट, इट इज़ हाईलाइटेड ऑलरेडी, लोएस्ट रेट ऑफ परकुलेशन. बहुत कम टाइम में, आई मीन बहुत ज़्यादा टाइम के बाद कुछ पानी आपको दिखेगा नीचे. तो दैट मीन्स क्ले बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब कर रहा है पानी को और इतनी ईजिली पानी अपनी जगह नहीं ढूंढ पा रहा क्ले के थ्रू. और क्ले के थ्रू जो क्ले सॉइल है आपका, बहुत स्लोली पानी नीचे आ रहा है, बहुत स्लोली. दैट मीन्स उसकी होल्डिंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है और सैंडी सॉइल की बहुत कम है. सो दैट मीन्स कि सबसे ज़्यादा जो पर्कुलेशन रेट स्लो होगा, लोएस्ट रेट जिसका होगा वो क्ले सॉइल का होगा. सबसे ज़्यादा आपको सैंडी सॉइल में दिखेगा, आराम से पानी नीचे आ रहा था आपके सैंडी सॉइल में. सिंस क्ले सॉइल कैन रिटेन द वॉटर इन दैम, दिस इज अ रीजन वाई क्ले सॉइल हैज़ अ लोएस्ट पर्कुलेशन रेट. दिस इज द बेस्ट सॉइल टू ग्रो पैडी बिकॉज पैडी रिक्वायर्स स्टैंडिंग वाटर इन द फील्ड. जिनको पानी, खड़ा पानी चाहिए होता है, वहाँ क्ले सॉइल सबसे ज़्यादा बेटर काम करता है. क्यों? अगर हमें चाहिए कि ऊपर ही ऊपर ज़्यादा पानी रहे और नीचे ज़्यादा ना जाए, तो हम ऐसा सॉइल चूज करेंगे जो नीचे जाने ना दे पानी. दैट विल बी अ क्ले सॉइल. और पैडी को क्ले सॉइल क्यों सही रहेगा? क्योंकि पैडी को पानी स्टिल ऊपर चाहिए होता है, नीचे नहीं चाहिए होता. तो यहाँ क्ले सॉइल काम आ सकता है. द अनपेव्ड रोड ड्यू टू द पर्कुलेशन ऑफ वाटर बिकम्स ड्राई आफ्टर द रेन व्हाइल पक्का रोड डज नॉट. ठीक है, ये हर जगह आपका पॉपुलेशन रेट काम आएगा. बेस्ड ऑन द डेटा व्हाट काइंड ऑफ ग्राफ वुड यू मेक एंड व्हाई. वी हैव थ्री वेराइटीज हियर, टॉप सॉइल, सैंड एंड क्ले सॉइल. ठीक है, ये बहुत ह्यूमस वाला होता है. सैंडी सॉइल मैंने आपको बताया, क्ले सॉइल बहुत ज़्यादा होल्ड करता है पानी. 500 ml पानी हर जगह डाला जा रहा है. आप यहाँ देखोगे कि ये 30 सेकेंड में नीचे आ गया, इसका पॉपुलेशन रेट काफ़ी अच्छा था. एंड सैंडी सॉइल में 5 मिनट लगे हैं एंड क्ले सॉइल में 2 मिनट लगे हैं. ठीक है, द स्टूडेंट्स वुड मेक अ ग्राफ बिकॉज दे आर कंपेयरिंग द डिसकंटिन्यूअस डेटा इन देयर रिजल्ट्स. रेट ऑफ पॉपुलेशन दैट इज अ डिपेंडेंट वेरिएबल. सो इट ऑल डिपेंड्स ऑन द मटीरियल ऑफ द सॉइल. ओके, आगे बढ़ते हैं हम. मॉइस्चर इन द सॉइल. मॉइस्चर इन द सॉइल अगर मैं बात करूँ, तो मॉइस्चर ऑफ द सॉइल इज नथिंग बट वी आर सेइंग हाउ मच अमाउंट ऑफ वाटर इज देयर इन द सॉइल. यूजली मॉइस्चर इज प्रेजेंट इन अ थिन फिल्म अराउंड द सॉइल पार्टिकल्स. दिस मॉइस्चर इज अब्सॉर्ब बाय द रूट्स ऑफ प्लांट्स. दिस मॉइस्चर कॉन्टेंट ऑफ द सॉइल इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द ग्रोथ ऑफ क्रॉप. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस दिस. लेट्स टॉक अबाउट द मैथमेटिकल टर्म एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर बाय द सॉइल. कितना पानी अंदर एब्जॉर्ब कर रहा है, दैट विल डिपेंड अपॉन द अमाउंट ऑफ वाटर एब्जॉर्ब्ड इन ml. And then you have your amount of soil, कितनी लगी है, कितने amount of soil में कितना पानी absorb हुआ है, that is your absorption rate. That is absorption percentage. ठीक है, since I'm multiplying this with 100, मैं 100 से multiply करी, तो 100 से तभी multiply करते हैं when you're taking out a percentage of something. So amount of water absorb, कितना पानी absorb हुआ है कितने amount of soil में, into 100 will be your absorption of water percentage. ये परसेंटेज ऑफ एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर. ठीक है, सो ये मैंने 100 से जो मल्टीप्लाई किया वो तो ठीक है, बट बेसिक फॉर्मूला जो है दैट इज द वाटर एब्जॉर्ब अपॉन अमाउंट ऑफ सॉइल. डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉइल कैन एब्जॉर्ब वाटर टू अ डिफरेंट एक्सटेंट एंड सम एब्जॉर्ब मोर वाटर वाइल अदर एब्जॉर्ब वेरी लेस वाटर. ये तो हमने इतनी देर से देख लिया है कि कुछ सॉइल ज़्यादा एब्जॉर्ब करते हैं, कुछ सॉइल ज़्यादा एब्जॉर्ब नहीं करते. सो व्हेन वी टॉक अबाउट द परसेंटेज ऑफ वाटर एब्जॉर्ब बाय द सॉइल, इट मीन्स द मास ऑफ द वाटर एब्जॉर्ब बाय 100 ग्राम ऑफ द सॉइल. 100 क्यों लिए है, 100 इज जस्ट अ अजम्पशन. सबसे जैसे 1 अज्यूम कर सकते हो, यू कैन अज्यूम 100 ऑल्सो. तो यहाँ पर 100 आपका अज्यूम कर रखा है. वाटर रिटेंशन. वाटर रिटेंशन क्या होता है, इस टर्म को हमने बहुत बार यूज करा है. द एबिलिटी ऑफ द सॉइल टू रिटेन वाटर इज स्ट्रांगली रिलेटेड टू द पार्टिकल साइज. किस टाइप के पार्टिकल का बना हुआ है, यू हैव सीन द सॉइल प्रोफाइल, यू हैव सीन डिफरेंट काइंड ऑफ सॉइल्स ऑल्सो. सब में पार्टिकल रेंज आपको अलग अलग दिख रही थी. कुछ रॉक्स से बहुत ज़्यादा बने थे, कई जगह रॉक्स कम थे, बहुत फाइन था. ठीक है, सो वाटर मॉलिक्यूल्स होल्ड मोर लाइटली टू द फाइन पार्टिकल्स ऑफ द क्ले सॉइल देन द कोर्सर पार्टिकल ऑफ द सैंडी सॉइल. अच्छा, अगर मैं बात करूँ सैंडी की, तो आपको बहुत बड़े बड़े पार्टिकल्स यहाँ दिख रहे हैं. स्लिट के बीच में थे, मैंने बताया था सैंड और क्ले के बीच में स्लिट आता था. ठीक है, तो कॉम्बिनेशन ऑफ सैंड स्लिट क्ले के पार्टिकल्स कुछ ऐसे होंगे. ऑब्वियसली पार्टिकल साइज आपको बहुत अलग अलग दिखेगा. आपने देखा था सोर्सेज अलग अलग, जब हमने रिवर साइड की बात करी थी, हमने बात करी थी एग्रीकल्चर की, आप देख रहे थे मिक्सचर ऑफ सॉइल थे, एक टाइप का सॉइल नहीं दिख रहा था आपको. लोमी सॉइल, सैंडी सॉइल, स्लिटी सॉइल, क्ले सॉइल मिक्स हो रखा था, राइट. तो वहाँ पर अगर मिक्स होते हैं इनके पार्टिकल्स, तो आपको पार्टिकल्स भी मिक्सचर ही दिखेंगे. कुछ के बड़े सैंडी सॉइल के और क्ले सॉइल के मिक्स हो जाते हैं, ऐसे दिखेगा.
ठीक है, फिर आपने स्लिट भी कर दिया बीच में, तो ऐसा कुछ आपको दिखेगा कॉम्पोजिशन। अगर आप सिर्फ सैंड की बात करोगे तो पार्टिकल्स का साइज जो है वो ये होगा, स्लिट का ये और क्ले का ये होगा, ठीक है। सो कितने हल्के तरीके से होल्ड करे जाते हैं डिपेंड्स अपॉन द साइज ऑफ द पार्टिकल्स, कितना फाइन पार्टिकल है, कितना होल्ड कर पा रहा है बीच में, इट ऑल डिपेंड्स अपॉन योर आई मीन द साइज ऑफ द पार्टिकल्स एज यू कैन सी इन द डायग्राम, यू कैन सी इन द पिक्चर, ठीक है। सो यहाँ पर डब्ल्यू आर का क्या मतलब है, डब्ल्यू आर का मतलब है रिटेंशन ओनली, वाटर रिटेंशन यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर आराम से आप वाटर रिटेंशन देख सकते हो, ठीक है। एंड डी मीन्स ड्रेनेज, डी मीन्स ड्रेनेज एंड दिस इज द वाटर रिटेंशन, ऊपर कितना होल्ड कर पा रहे दैट इज रिटेनिंग इट, एंड ड्रेनेज इज नीचे आना, ड्रेनेज इज नीचे आना, रिटेंशन मीन्स कितना होल्ड कर पा रहे ऊपर, ठीक है। दिस इज द साइन, वाटर रिटेंशन नीचे को जा रहा है, ड्रेनेज ज़्यादा नहीं हो पा रही, ड्रेनेज इज ओके सैंडी सॉइल में, ओके ओके होता है, ठीक है। तो लेट्स सी, एंड ऑल्सो जो ब्लू कलर है दैट इज द पोरोसिटी, पोरोसिटी क्या होता है, जो गैप्स होते हैं ना बीच में, पोर्स होल्स, जो पार्टिकल के बीच में ऐसे आपको जगह दिख रही है दैट इज द पोरस रीजन, जहाँ पर कोई चीज़ होल्ड करवा सकती हूँ, चाहे वो हवा हो या पानी हो। एंड ऑफकोर्स ब्राउन वाले जो आपको पार्टिकल्स दिख रहे हैं दैट इज द ग्रेन्स, ओके। परफॉर्म दिस एक्टिविटी विद डिफरेंट सॉइल सैम्पल्स एंड वी विल सी दैट सैंडी सॉइल जो अभी तक हमने कॉन्ट्रीब्यूट करा है कि सैंडी सॉइल विल एब्जॉर्ब लेस वाटर एंड अलाउज मोर वाटर टू परकुलेट, आराम से पानी को नीचे आने देगा तो ऑब्वियसली एब्जॉर्प्शन उसकी उल्टी होगी, अगर वो पानी को नीचे आराम से आने दे रहा है दैट मीन्स एब्जॉर्प्शन उसका कम है। क्ले सॉइल बहुत आराम से एब्जॉर्ब कर लेता तो नीचे ज़्यादा आने नहीं देगा तो परकुलेशन रेट बहुत कम है। सैंडी सॉइल विल एब्जॉर्ब लेस वाटर देन क्ले सॉइल बिकॉज ऑफ द लार्ज स्पेसिस बिटवीन द सॉइल पार्टिकल्स, आपने देखा है कि जितना स्पेस होंगे बीच में उतना होल्ड भी कम कर पाएगा पानी को, ठीक है। एंड द एरिया वेयर देयर इज अ लॉट ऑफ क्ले इन द सॉइल स्टैग्नेंट वाटर कलेक्ट्स अबव द सॉइल व्हेनेवर इट रेन्स, क्योंकि आप देखोगे क्ले में बिल्कुल जगह नहीं थी, इतना क्लोज सॉलिड पार्टिकल, जैसे सॉलिड आपका स्टेट नहीं होता बिल्कुल वैसे ही पार्टिकल्स चिपके हुए हैं क्ले में, तो पानी ज़्यादा नीचे इतने आराम से जा नहीं पाता, तो मोस्टली पानी ऊपर होल्ड होते हुए आपको दिखेगा, जैसे कि पैडी में आपको ज़्यादा ऐसा चाहिए कि पानी ऊपर ही ऊपर रहे, तो उस जगह क्ले सॉइल काम आता है क्योंकि पानी मोस्टली ऊपर ही रहता है और बहुत एब्जॉर्ब हो रखा होता है, या तो एब्जॉर्ब हो गया तो स्टैंड स्टिल हो रखा होगा पानी ऊपर क्ले सॉइल के, ठीक है, ओके। टाइप्स ऑफ सॉइल्स की हमने बात कर ली है, इन शॉर्ट कौन कौन से आपको क्रॉप्स ग्रो होते हुए दिखेंगे। सो अगर आप बात करते हो क्लेई सॉइल के तो आपको कौन से टाइप के क्रॉप्स ग्रो हो सकते हैं, जैसे कि हमारे पैडी, ग्रेन, ग्राम एंड वीट, इन तीन क्रॉप्स में आपको वाटर अगर स्टिल चाहिए ऊपर, थोड़ा सा स्टैंडिंग वाटर चाहिए, तो क्लेई सॉइल तो बेस्ट है, नीचे जाने नहीं देता वो पानी को और वो आपका एब्जॉर्प्शन रेट भी बहुत है, पानी बीच में अपने बल्क में एब्जॉर्ब कर लेगा या तो ऊपर रखेगा, नीचे नहीं आने देगा इतनी आसानी से, परकुलेशन रेट सबसे लोवेस्ट आपका क्लेई सॉइल में। लोमी सॉइल में आपके लैंटेल्स, टमाटोज, कॉर्न एंड ओट्स उग सकते हैं, सैंडी लोमी का मिक्सचर लोगे तो पोटैटोज, कॉटन और सीरियल रायल आपको दिख जाएंगे क्रॉप्स। लास्ट टॉपिक इज योर सॉइल इरोजन एंड वी आर डन विद दिस चैप्टर आफ्टर दिस, सो आई होप आपको सारे टॉपिक्स अभी तक जो भी हमने डिस्कस करें आपको अच्छे से समझ आ गए हैं। लेट्स टॉक अबाउट दिस, द रिमूवल ऑफ द लैंड सर्फेस बाय वाटर, विंड और द आइस इज नोन एज द इरोजन। इरोजन का मतलब ये होता है कि जो भी आपका टेम्परेचर, प्रेशर, हवा की वजह से जो टॉप सॉइल होती है जो उड़ जाती है दैट इज़ नोन एज सॉइल इरोजन। आपको माउंटेन्स और मे बी क्रॉप फील्ड्स और ऐसी जगहों में आपको सॉइल इरोजन होते हुए बहुत दिखता है, एंड इट इज़ ड्यू टू योर नेचुरल कॉजेज लाइक विंड, टेम्परेचर, प्रेशर, वेदरिंग, इन सब चीज़ों की वजह से, एनिमल्स कुछ भी हो सकता है, सॉइल इरोजन किसी टॉप लेयर अभी कैसे भी उड़ सकती है। The removal of the land surface by water, wind, ice is known as erosion. And the topsoil is very fertile. हम सबको पता है कि जो आपके roots हैं plants के, जो growth होती है वो topsoil की वजह से ही होती है। सबसे ज़्यादा humus भी उसी के अंदर होता है, nutrients भी इसी के अंदर होते हैं, minerals भी इसी के अंदर होते हैं, जो top layer होती है किसी भी soil की, है ना? तो अगर वही उड़ जाए तो अच्छा नहीं होगा, right? So in the absence of it, plants cannot grow. आप देखोगे अगर top layer ही उड़ गई तो नीचे वाले का क्या करूँगी? So as the plant roots bind to the soil, soil erosion is mainly caused. अगर प्लांट ज़्यादा ग्रो हो रखे हों, जैसे बोलते हैं ना कि अगर आप डीफॉरेस्टेशन ज़्यादा करोगे, अगर आप डीफॉरेस्टेशन ज़्यादा करोगे
1 मिनट, अगर आप ज्यादा डिफॉरेस्टेशन करोगे, लेट मी राइट दिस अगेन, ओके, अगर आप डिफॉरेस्टेशन ज्यादा करोगे तो यू विल सी कि जितना आप ट्रीज कट करते हो, जितना आप प्लांट्स कट करते हो, उतना ही सॉइल बहुत ज़्यादा एक्सपोजर में आ जाती है बाहर। और अगर कोई चीज़ होल्ड करने को नहीं है, सॉइल की टॉप लेयर जो प्लांट्स के रूट्स या ट्रीज के जो रूट्स होते हैं वो होल्ड करके रखते हैं, क्योंकि वो टॉप सॉइल के अंदर ही घुसे हुए होते हैं आपके रूट्स, अगर वही ना हो, अगर आपने डिफॉरेस्टेशन करोगे ज़्यादा, तो सॉइल इरोजन होना इज़ वेरी कॉमन। आराम से कोई भी टॉप लेयर पर उड़ा के जा सकता है, चाहे वो एनिमल्स हो, चाहे वो आपके विंड हो, टेम्परेचर हो, प्रेशर हो, कुछ भी हो, कोई भी नेचुरल कॉज की वजह से आपकी टॉप लेयर उड़ सकती है और वहाँ पर उसके बाद कोई प्लांट नहीं उगेगा क्योंकि टॉप सॉइल ही उड़ चुकी है। दैट इज नोन एज योर सॉइल इरोजन। सो लाइक आई सेड, दिस प्रोसेस इज कटिंग डाउन ऑफ ट्रीज इज नोन एज डिफॉरेस्टेशन। वन ऑफ द फैक्टर्स की इरोजन हो सकता है, इरोजन ऑफ सॉइल इज मोर सीवियर इन द एरियाज ऑफ लिटिल और नो सरफेस वेजिटेशन लाइक डेजर्ट एंड बेरन लैंड। ऐसी लैंड जहाँ पर कोई चीज़ उग नहीं पाती उसे हम कहते हैं बैरन लैंड। एंड ऐसा इरोजन आपको देखने को ज़्यादा मिलता है, जैसे कि जहाँ पर वेजिटेशन आपको देखने को ही नहीं मिलती, आपको जैसे डेजर्ट है, आपको कहाँ देखने को मिलता है इतने प्लांट्स? पर्टिकुलर टाइप के प्लांट्स आपको कैक्टस वगैरह दिखेंगे जो कम मॉइस्चर में रह जाते हैं। मोस्टली आपको हर टाइप के प्लांट जो ट्रॉपिकल रीजन में दिखते हैं वो आपको डेजर्ट में नहीं दिखेंगे, है ना। सो ये बहुत बड़ा रीज़न है कि टॉप सॉइल ना होने का। Therefore, cutting of trees and deforestation must be prevented. And the effects of soil erosion are famine, flood, desertification, damage and spoilage of environment. ये सब कुछ reasons हैं of your soil erosion. Top layer हटने के कुछ reasons हैं, and one of the major reason is your deforestation. Flood आ जाना, top soil की जो layer है वो गई, erosion हो गया। डिफॉरेस्टेशन होना, कोई चीज़ होल्ड करने को नहीं है, टॉप सॉइल लेयर गई, ठीक है। बिकॉज ऑफ द नेचुरल कॉजेज, विंड की वजह से उड़ गई, या टेम्परेचर ज़्यादा है या प्रेशर ज़्यादा है, टॉप सॉइल उड़ रहा है, उससे भी हो सकता है। डिजर्टिफिकेशन, डैमेज और स्पॉइलेज ऑफ एनवायरनमेंट, पॉल्यूशन की वजह से भी मे बी आपका टॉप सॉइल खराब हो जाए या सफा हो जाए ऊपर से, दैट इज ऑल्सो सॉइल इरोजन। तो दीज आर सम ऑफ द फैक्टर्स कि सॉइल इरोजन क्यों होता है, ठीक है। ओके, तो ये टॉपिक्स आपके थे इस चैप्टर्स को, आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया। अगर आपको नहीं आ गया, यू कैन स्टिल लीव योर डाउट्स इन द कमेंट सेक्शन, आई विल रिप्लाई टू देम, ठीक है। सो मैं रिप्लाई करूंगी सारे डाउट्स की जो भी आप कमेंट सेक्शन में देंगे। लेट मी टेल यू समथिंग, अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन इज देयर एंड देयर आर लॉट ऑफ फीचर्स फॉर यू ऑल। घर बैठे बैठे आप बहुत सारे लाइव सेशन देख सकते हो और कितनी बार भी देख सकते हो। अनलिमिटेड एक्सेस है टू ऑल द कोर्सेज, यू गेट द टॉप एजुकेटर्स ऑफ ऑल ओवर द इंडिया आपके लिए चूज करा जाता है हर सब्जेक्ट के लिए। यू गेट सो मेनी वेराइटीज ऑल्सो, यू गेट ऑप्शंस, आपके पास किसी भी एजुकेटर का पढ़ने का फुल ऑप्शन दिया जाता है। एग्जॉस्टिव कवरेज है सिलेबस का, आपको सारे चैप्टर्स कराए जाएंगे। प्रैक्टिस टेस्ट होते हैं डेली बेसिस पे, लाइव टेस्ट सीरीज होती हैं एंड बैच कोर्सेज होते हैं, सब कुछ आपको मिलेगा प्लस सब्सक्रिप्शन में। यू कैन यूज माई कोड टू गेट 10% ऑफ, दीज आर द प्राइजेस फॉर 3 months, 6 months, 12 months, 15 months फॉर ऑल ओवर द कैटेगरी एंड ऑल्सो नो कॉस्ट EMI इज देयर। SM राणा आप यूज करोगे अगर यहाँ पर अप्लाई करके ना, तो आपको 10% ऑफ मिलेगा। SM राणा इज माई कोड, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अनअकैडमी आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन की अगर मैं बात करूँ, यू गेट अ पर्सनल मेंटर है। यहाँ पर आपको क्या फायदा है कि प्लस के जितने बेनिफिट्स मैंने आपको बताए हैं, साथ साथ आपको एक पर्सनल मेंटर दिया जाता है, लाइव डाउट सॉल्यूशन दिया जाता है, तो आपको कोई भी डाउट है आप उसी टाइम सॉल्व करवा सकते हैं। वीकली रिपोर्ट दी जाएगी कि आपकी परफॉर्मेंस कैसी रही है, पेरेंट्स का कनेक्शन रहेगा, रेगुलर ओपन आवर्स दिए जाएंगे सो दैट एक डिस्कशन हो सके आपके पेरेंट्स के साथ। स्टडी प्लानिंग एंड ऑफ कोर्स ऑल द बेनिफिट्स ऑफ प्लस इज एडेड इन आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन। सो आइकॉनिक में आपको ढेर सारे बेनिफिट्स मिल रहे हैं, पर्सनल अटेंशन मिल रही है फ्रॉम द पर्सनल कोच। दीज आर द प्राइजेस फॉर योर आइकॉनिक, 12,000, 15,000, 28,000 फॉर 3, 6, and 12 months। स्टिल यू कैन यूज माई कोड टू गेट 10% ऑफ एन आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन एज वेल। Thank you so much. It was a lovely session. Thank you so much for joining it. Do like the video, share it with all your friends and subscribe the channel for all the updates. Thank you so much and let's crack it with Unacademy.